أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا الصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدقت يا ترجمہ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت کریم اور رحم والا ہے۔ اے ایمان والو، نماز اور صبر سے مدد حاصل کرو، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اور جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید ہو جاتے ہیں ان کو مردہ نہ کہو، وہ اللہ کی راہ ہاں سے رزق حاصل کرتے ہیں مگر تم کو اس کا شعور نہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میرا نام معین نظامی ہے، میں پنجاب یونیورسٹی میں شعبہ فارسی کا استاد ہوں۔ کچھ اردو سے بھی دلچسپی ہے اور فارسی تو چونکہ بہت پڑھی، اور میں انشاءاللہ العزیز اس کورس میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا کروں گا، اور ہم مل جل کے کلیات اقبال اردو کا انتخاب پڑھیں گے انشاءاللہ العزیز۔ یہ کورس جیسا کہ آپ سب کے علم میں ہے کہ اس کی 16 نشستیں ہوں گی۔ پہلی نشست بانگ درا کی، یہ نظمیں جن کے عنوانات لکھے ہوئے ہیں اور صفحہ نمبر بھی لکھے ہوئے ہیں، البتہ یہ صفحہ نمبر اس کتاب سے متعلق ہیں، یہ ہم پڑھیں گے۔ پورے جتنی بھی اقبال کی اردو شاعری ہے جن جن کتابوں میں، ان سب کو ہم تھوڑا تھوڑا اہم چیزیں پڑھیں گے، اور اس کے بعد کچھ موضوعات پر بھی گفتگو ہوگی، کوئی سوال و جواب ہم اکٹھے بعد میں کریں گے۔ فرض کر لیجئے یہ بانگ درا ہے، تو اس کے لیے سوچا گیا ہے کہ 6 نشستوں میں کام سارا مکمل کر لیا جائے۔ ظاہر ہے ہم پوری کتاب نہیں پڑھ سکیں گے، اس کے اختتام پر ایک نشست میں کوئی سوال و جواب جو ضروری ہوں گے وہ کر لیے جائیں گے۔ انتخاب کے سلسلے میں ایک گزارش یہ کرنا تھی کہ اپنے طور پہ بہت سوچ سمجھ کے یہ انتخاب کیا گیا، اس لیے کہ اقبال کی شاعری کی اتنی جہتیں ہیں اور ان کے اتنے پہلو ہیں، اس سب کا احاطہ تو ہم نہیں کر سکتے ہیں، لیکن یہ کوشش ہونی چاہیے کہ ہمارا مطالعہ یک رخہ نہ ہو، صرف ایک پہلو پر زور نہ ہو، بلکہ جتنے بھی رنگ ہیں ان کے، جتنے مضامین ہیں، جتنے موضوعات ان کے ہاں ملتے ہیں، تھوڑا تھوڑا ہم ان سب سے واقف ہو جائیں۔ اس سلسلے میں آپ کو بہت اس میں رنگا رنگی ملے گی ان نظموں کے انتخاب میں، اور یہ بھی کوشش ہوگی کہ علامہ اقبال کی جو فکر ہے اس کی صحیح صورتحال ہمارے سامنے ہو اور ہم اس سے لطف اندوز ہوں۔ اس کا ایک ضمنی پہلو بھی ہے اس نصاب کا اور ان تمام نشستوں کا، اور خدا نے چاہا تو یہ تمام مقاصد کسی حد تک پورے ہوں گے۔ وہ یہ ہے کہ اردو جو ہماری قومی زبان ہے اور فارسی جو ہماری ثقافتی زبان ہے، یہ آہستہ آہستہ مردہ زبانیں ہوتی جا رہی ہیں، اور ان سے واقفیت خصوصاً نئی نسل کی کم ہوتی جا رہی ہے، اور ظاہر ہے جب زبانیں منظر سے ہٹتی جاتی ہیں تو ان زبانوں کا ادب، ان کی تہذیب، ان کی ثقافت اور ان کی وہ لطافتیں اور خوبصورتیاں بھی ساری منظر سے ہٹ جاتی ہیں۔ ہمارے قومی اور ملی حافظے کو ضرورت ہے اس چیز کی، اور اس منزل تک پہنچنے کے لیے
हम इकबाल के सहारे कोशिश करेंगे कि शायरी से लुत्फ़अंदोज़ कैसे होते हैं और इस मशरिकी शायरी में जो उर्दू और फारसी की है, चूँकि इसमें फ़ारसी की कई चीज़ें भी आ जाएंगी ज़िमना, तो ये मकासद हैं इसके। और ज़ाहिर है कि ये मकासद नेक हैं, मबनी बर खैर हैं, तो हमें ये तवक्को रखनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें इसमें कामयाब करेगा। इसमें तरीक़ाकार ये होगा कि बहुत जो ज़्यादा मुश्किल अल्फाज होंगे कुछ मैं उन पर बात कर लूँगा। इस किताब में आपको मिल जाएंगे बहुत सारे अल्फाज के मानी। कोई बहुत ही पेचीदा शेर होगा उसको हम समझा लेंगे, कुछ जो मौजू है उस पर बात कर लेंगे, और ये कोशिश की जाएगी कि उस मौजू के बारे में ये बताया जाए कि ये और कहाँ कहाँ और खुसूसन इकबाल ने फ़ारसी में ये कैसे बयान किया है, ताकि मज़ीद मुतालात अगर आप लोग करना चाहें तो आपको आसानी हो। अगला सवाल ये पैदा होता है कि इकबाल ही क्यों और इकबाल की शायरी क्यों। मेरा ख्याल ये है कि जहाँ तक उर्दू ज़बान की मैंने बात की और इस तहजीब और सकाफत की बात की, जो अजीम तरीन शुरा उर्दू में पैदा हुए उनमें से एक इकबाल हैं, और फिर ये कि वो हमारे खत्ते के हैं, फिर ये कि उनका ताल्लुक वो हमारे मुल्क के फिक्री बानी हैं, इन तमाम वजूहात की बुनियाद पर हमारे लिए उनकी मानवीयत भी बहुत है और उनकी फ़िक्र को और उनके अफकार को समझना और जानना भी ज़ाहिर है हमारे लिए नागुज़ीर होना चाहिए। अगर हम ज़िम्मेदार शहरी भी हैं, अच्छे इंसान भी हैं, कोशिश करनी चाहिए। जितना भी अदब होता है और खुसूसन शायरी होती है, उसका मकसद इंसान के अंदर को, उसके बातिन को लतीफ़ और नफीस और पाक और साफ बनाना। पूरी दुनिया में ये महसूस किया जा रहा है कि आज के दौर में जितनी ज़रूरत बशरियत को और इंसानियत को नरमी और लताफत और नफासत की है, शायद बहुत कम ऐसा दौर इंसानियत का रहा होगा। चुनांचे इस नौयत के एक दर्स का ये मकसद भी होगा कि हम अपने बातिन की आराइश करके, अपने अंदर को पाक साफ करके इंसानियत के एक अच्छे मेयार तक पहुंचने की कोशिश करें। एक नुक्ता नज़र है अदब बराए अदब, यानी आप सिर्फ लुत्फ़अंदोज़ हों किसी भी नौयत की शायरी से। एक जो इस्तिलाह है लिटरेचर की के मकसदियत पर मबनी अदब, यानी ऐसी शायरी या ऐसा अदब जिसका कोई मकसद होता है। मेरा ख्याल ये है कि अगर मकसद वाली शायरी या अदब पढ़ा जाए तो उसमें दोनों फवायद हासिल हो जाते हैं, एक तो मकसद और दूसरा वो लुत्फ और वो सारा कैफ़ सुरूर जो एक अच्छी शायरी पढ़ने से होता है। तो यही तरीक़ाकार मेरा ख्याल है ज़्यादा बेहतर है। बांगे दरा अल्लामा इकबाल का उर्दू का पहला मजमूआ कलाम है, और इस एतबार से बहुत अहम है कि इसके तीन हिस्से हैं और इकबाल की शख्सियत और उनके फिक्र की इर्तिका के भी तीन हिस्से हैं। बहुत कम शायद इकबाल ही वाहिद मिसाल हैं कि शायर का पहला मजमूआ कलाम ऐसा अजीबोगरीब हो कि उसमें उसकी पूरी शख्सियत की डेवलपमेंट और उसकी फिक्र की इर्तिकाई मंजिलें पूरी की पूरी मौजूद हों। आमतौर पर शुरा के जो पहले मजमूए होते हैं वो बहुत इब्तदाई से और नाकाफ़ी से होते हैं, उनसे ये अंदाज़ा हो सकता है कि आगे चलकर इस शायर का क्या मर्तबा होगा और कौन कौन से मौजूआत पर यह शायरी करेगा या इसमें बड़ी सलाहियत है। और बिलउमूम ऐसे शुरा जब बहुत अजीम शुरा बन जाते हैं तो वो अपने पहले मजमूए कलाम को छुपाते फिरते हैं, वो उसको अपने शायान शान नहीं समझते हैं। लेकिन कैसी अजीब बात है कि हम आज इकबाल की शायरी का आगाज़ कर रहे हैं और रूए ज़मीन पर जहाँ कहीं भी इकबाल की शायरी पर बात की जाती है तो बांगे दरा को छुपाया नहीं जाता है, बल्कि बुनियाद उस पर रखी जाती है और हम उसको बड़े फ़ख्र से पेश करते हैं और इसमें इज़्ज़त महसूस करते हैं कि ये ऐसा अजीम शायर है अपनी फ़िक्र के एतबार से भी और बहसियत शायर भी, यानी शायरी में जो जो खसूसियात होनी चाहिए, जो खूबियाँ होनी चाहिए, जो ज़हन इंसानी को मुनव्वर भी करती हैं और उसकी तन्हाई और खलवत के लम्हों को सुकून और इत्मीनान भी फराहम करती हैं, वो सारी की सारी इसमें मौजूद हैं। इंशाल्लाह हम बांगे दरा पर छः नशस्तों में यूँ होगा कि हम इसको तकरीबन आधा पढ़ लेंगे,
इसका जो मतन टेक्स्ट जो हमने मुंतखब किया है। जाहिर है ऐसा तो मुमकिन नहीं है, होना तो यही चाहिए था कि ये पूरा कुल्लियात जो है ये लफ्ज़ ब लफ्ज़ पढ़ा जाता, हक तो तभी अदा होता था। हमारे यहाँ ये जो जो अच्छी बातें हमारी तहजीब में थीं और हम फरामोश कर बैठे और आहिस्ता आहिस्ता शायद हम ये समझे कि उनकी इफादियत नहीं रही, फ़ायदा नहीं रहा उनका, उनमें यह भी थी कि कुछ ऐसी किताबें जो अहद साज होती थी, जिन्होंने इंसानी फिक्र की तश्कील में नुमाया किरदार अदा किया होता था या वो इंसानियत के लिए बहुत मुफीद होती थी, उनको इसी तरह दर्शन पढ़ाया जाता था, लफ्ज़ ब लफ्ज़ पढ़ाया जाता था। मिसाल के तौर पर अल्लामा इकबाल के जो मुर्शिद मानवी हैं जलालुद्दीन रूमी, उनकी मसनवी पूरे बरसग़ीर में मदरसों में भी और जो सूफ़ी सेंटर्स थे, खानकाहें थी, उनमें सबकन पढ़ाया जाता था। और आपको मालूम है कि वो 6 जिल्दों में है और एक उम्र लग जाती होगी। जाहिर है हम इसको कोई तफन्नुन तबा या तफरी के लिए नहीं पढ़ रहे। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, इसका मतलब ये है कि हम अपनी शख्सियत को कुछ बेहतर करने के लिए इससे मदद ले रहे हैं और इससे कुछ सीखेंगे। तो जो 6 जिल्दों में मसनवी मानवी पढ़ता था वो फिर ऐसा ही इंसान बनता था जो माशरे के लिए भी मुफीद होता था और इंसानियत के लिए भी वैसे फ़ख्र होता था। बहरहाल अपनी सी कोशिश हम करेंगे इसको ढंग से पढ़ने और समझने की। मुझे इस बात का भी अंदाज़ा है कि ज़ाहिर है मुख्तलिफ पस मंज़र के लोग हैं और उनके डिसिप्लिन जो उन्होंने पहले पढ़ रखा है वो भी मुख्तलिफ है। अहम मुमकिन है बहुत सारी चीज़ें बाज़ के लिए बहुत आसान हों और बाज़ के लिए बहुत मुश्किल हों। इस नौइयत की के एक इज्तिमा में या जमात में जिसकी जिम्मेदारी ये होती है कि वो मदद करे और कुछ मिलजुल के पढ़े, उस पर ज़रा मुश्किल भी आज हो जाती है। तो मैं पेशगी माजरत करता हूँ कि कोई बात अगर किसी को बहुत मुश्किल लगे तो मैं उसको ज़ाहिर है आसान करके ताकि उसकी तफहीम, उसका समझना पूरा हो जाए, और जिनके लिए वो चीज़ें बहुत आसान हों वो दूसरों के ख्याल से दरगुजर करें और उसको इत्मीनान और सुकून से पढ़ें। बांगे दरा की पहली ही नज़्म, ये भी देखिए इनमें से बेशतर नज़में वो हैं जो किताब खोलते ही सामने आती हैं। ऐसा नहीं है कि हमें इब्तिदा में बहुत हल्की फुल्की शायरी है और हमें उसको कई सफ़े उल्टा के फिर आगे किसी अच्छी नज़म तक पहुंचना होगा, और ये सारी बहुत ही बेमिसाल और अच्छी नज़में हैं, बहुत पुख्ता कलाम है ये। मेरे पास जो किताब है इस रंग की, उस पर ये सफ़ा नंबर 14 पर है, 14। ए हमाला ए फसीले किश्वरे हिंदोस्तान, चूमता है तेरी पेशानी को झुककर आसमां, तुझ में कुछ पैदा नहीं देरी ना रोजी के निशान, तू जवां है गर्दिश शामो सहर के दरमियां, एक जलवा था कली में तूरे सीना के लिए, तू तजल्ली है सरापा चश्मे बीना के लिए। अगर आप इजाजत दें तो मैं ये सारा पहले इसी तरह पढ़ लूं फिर हम इस पर बातचीत करेंगे। इम्तिहान दीदा जाहिर में कोहिस्ता है तू, पासबां अपना है तू, दीवार हिंदुस्तान है तू, मतलब अव्वल फलक जिसका हो वो दीवा है तू, सुए खलवत गाह दिल दामन कशे इंसान है तू, बर्फ ने बांधी है दस्तारे फजीलत तेरे सर, खंदा जन है जो कुला है मेहरे आलम ताप पर, तेरी उम्र रफ्ता की एक आन है अहदे कोहन, वादियों में है तेरी काली घटाएं खैमा जन, चोटियां तेरी सुरैया से सरकर में सुखन, तू जमीन पर और पहनाए फलक तेरा वतन, चश्मे दामन तेरा आईना सयाल है, दामने मौजे हवा जिसके लिए रूमान, अब्र के हाथों में रहवारे हवा के वास्ते, ताजियाना दे दिया बर के सरे को सार ने, ए हमाला कोई बाजी गाह है तू भी जिसे दस्ते कुदरत ने बनाया है अनासिर के लिए, हाय क्या फरते तरब में झूमता जाता है अब्र
फीडे पे जंजीर की सूरत उड़ा जाता है अब जुम्बिशे मौजे नसीमे सुबह गहवारा बनी झूमती है नशे हस्ती में हर गुल की कली यूं जुबाने बर्ग से गोया है उसकी खामोशी दस्ते गुलची की छटक मैंने नहीं देखी कभी कह रही है मेरी खामोशी ही अफसाना मेरा कुंज खलवत खाना कुदरत है काशाना मेरा आती है नदी फराज़े कोह से गाती हुई कौसर व तस्नीम की मौजों को शर्माती हुई आईना सा शाहिद कुदरत को दिखलाती हुई संग राह से गाह बचती गाह टकराती हुई क्या बात है छेड़ती जा उस इराके दिल नशीं के साज को ऐ मुसाफिर दिल समझता है तेरी आवाज को लैलिए शब खोलती है आके जब जुल्फे रसा दामने दिल खींचती है आबशारों की सदा वो खामोशी शाम की जिस पर तकल्लुम हो फिदा वो दरख्तों पर तफक्कुर का समा छाया हुआ कांपता फिरता है क्या रंगे शफक कोसार पर खुशनुमा लगता है ये गाजा तेरे रुखसार पर ऐ हमाला दास्तां उस वक्त की कोई सुना मस्कने आबाए इंसान जब बना दामन तेरा कुछ बता उस सीधी सादी जिंदगी का माजरा दाब जिस पर गाजाए रंगे तकल्लुफ का न था हाँ दिखा दे ऐ तसव्वुर फिर वो सुबह शाम तू दौड़ पीछे की तरफ ऐ गर्दशे अय्याम अल्लामा इकबाल ने बहुत खूबसूरत मंजरिया शायरी की है जिसको हम फितरत निगारी कह सकते हैं फितरत के मनाजिर के बारे में शायरी यानी ये रंग उनका अपने उस अहद में जब वो ये शायरी कर रहे थे बहुत ही बेमिसाल है और इसी बांगे दरा में बहुत सारी ऐसी नज़में हैं जिनका ताल्लुक मनाजिर फितरत से जिस तरह के मैंने अदब के बारे में आपकी खिदमत में अर्ज़ की बिल्कुल इसी तरह ही मनाजिर फितरत के बारे में शायरी करना या उनको देखना उसकी दो वजूहात हो सकती हैं या उसके दो मकासद हो सकते हैं और दो ही नतायज निकल सकते हैं इंसानी तबीयत पर मनाजिर फितरत के गहरे असरात मुरतब होते हैं अच्छा मौसम अच्छे फूल सब्ज़ा आब रवां वगैरह बादल ये सारी चीज़ें इंसानी फिक्र को और उसकी तबीयत को बहुत ही लुत्फ देती हैं इससे हट के मनाजिर फितरत को देखना और उनसे कुछ बेहतर मकासद और नतायज तक पहुंचना ये भी हमेशा राज रहा है और दुनिया के जितने भी मजाहिब हैं उन सब ने इसका दर्स भी दिया है इसकी तलकीन भी दी है कि कोई अच्छा मंजर देखकर आपका ऐन मुमकिन है कि दिमाग इस तरफ मुंतकिल हो जाए कि ये मंजर कैसे मारबे वजूद में आया और जाहिर है ये एक मखलूक है और इस मखलूक का कोई खालिक भी है कुरान करीम अगर आप देखें तो आपको मुतअद्दद मकामात पर यह दिखाई देगा कि अल्लाह ने कहा है कि आप दुनिया में अपने इर्द गिर्द देखें अपने आसपास की चीज़ों पर नज़र डालें और ये देखें कि उनके साथ क्या हुआ है और किसने किया ये ज़मीन को फर्श किसने बना दिया आसमान को किसने खड़ा कर दिया बगैर सतूनों के बादलों को कौन ले आता है ले जाता है दिन को रात के पीछे रात को दिन के पीछे किसने लगा दिया हुआ है इसका मकसूद सिर्फ ये होता है कि सोचने का एक अमल शुरू कर दिया जाए और मनाजिर फितरत जो हैं वो सबब बने कि उनको देखकर हम किसी नतीजे पे पहुंच रहे हैं या कम से कम किसी तलब में हम निकल खड़े हुए हैं हमारा दिल और दिमाग और हमारा फिक्र इकबाल की शायरी जो मंजरिया है दुनिया के जितने भी फितरत निगार शायर हैं अंग्रेजी में भी खास तौर पर मैं बिल्कुल सोच समझ के ये बात कर रहा हूँ उनके साथ अगर आप इनका मुकाबला करेंगे तकाबुल करेंगे तो आप इस नतीजे पे पहुँचेंगे कि हरगिज़ किसी से कम नहीं है बल्कि इस एतबार से बहुत आगे है कि बहुत सारे फितरत निगारों ने महज मनाजिर दिखा दिए हैं बिल्कुल बहुत अच्छा है बहुत खूबसूरत अंदाज में बयान किए हैं वो यूँ है जैसे तस्वीर किसी मंजर की बना दी जाए या चलिए किसी मंजर की पेंटिंग बना दी जाए
जिससे बहुत कुछ अख्ज़ होता है और बहुत कुछ हम समझते हैं। इकबाल ने जितने भी मनाजिर पेंट किए हैं या उनकी तस्वीरें हमें दिखाई हैं, उसके पस मंजर में हमें एक पूरी कायनात दिखाई देगी। वो हमारी तारीख होगी, वो हमारा मजहब भी होगा। बार बार उनका दिल और दिमाग और हत्ता के उनके अल्फाज उधर जाएंगे। यहाँ आप देखें कहाँ लाके दौड़ पीछे की तरफ है गर्दिशे अय्याम। तो फिर ये देखिए एक नौजवान की शायरी है। ये जहन में रखिए कि इस नौजवान को जवानी के इस अहद में जब वो दुनियाए शायरी में दाखिल हुआ और उसने अपनी तख्लीकात पेश की तो उसको मालूम था, तय था, उसका मकसद वाज़ह था। ये इब्तदाई बात जहन में रख के हम ये देखते हैं। हमाला इस पूरे खित्ते का निशान है और ज़ाहिर है बहुत ही काबिले कदर है। पूरी दुनिया में इस नौइयत के जो जुग्राफियाई शनाख्त बनते हैं मुख्तलिफ खित्तों की, कोई पहाड़ हैं, दरिया हैं वगैरह वगैरह, उन पर बड़ी बड़ी शायरी हुई। हमाला पे जो इस बर्रसग़ीर की एक बड़ी फितरी सी जुग्राफियाई सरहद कह लीजिए या फसील कह लें, इस पर भी बड़ी बड़ी शायरी की लोगों ने। उसमें ये ऐसी उर्दू में बेमिसाल नज़्म है जिसको पूरे बर्रसग़ीर में पसंद किया जाता है और उसमें कोई तमीज़ नहीं कि कोई किस मुल्क का है या किस मजहब से ताल्लुक़ रखता है। सारे इसको उसी मोहब्बत से और उसी लुत्फ से पढ़ते और महसूस करते हैं। किश्वर फसीले किश्वर हिंदुस्तान, यानी मुल्के हिंदुस्तान की फसील। फसील वो है जो हिसार होता है, पुराने ज़माने में शहरों में भी होता था, जो कलों की दिखाई देती है आपको। एक मुल्क में एक दीवार बनाई गई थी उस पूरे मुल्क को महफूज रखने के लिए या महफूज रखने की कोशिश करने के लिए, वो अजूबा आलम बन गया, दीवारें चीन, उसका मकसद यही था। चूमता है तेरी पेशानी को झुककर आसमां, इससे जाहिर है मालूम है कि तू इतना ऊंचा है, इतना बुलंद है। ये फ़र्क है शायरी में और नसर में। अगर हम आमतौर पर बात कर रहे हो तो हम ये कहेंगे बहुत ऊंचा, या हम कहते हैं सर बफलक इमारत, ऐसी इमारत जिसका सर आसमान को छू रहा है। ये जो लफ्ज़ शायरी है ना, ये शेर या शायरी, ये शऊर से निकला हुआ है। शऊर और शायरी का एक ही असल है। शायरी एक ऐसी चीज है जिसमें एक बहुत बड़ा ख्याल या सोच होती है, उसके साथ अगले मरहले पर उस सोच का इजहार ऐसे अंदाज में होता है जो चौंका देने वाला हो, मुख्तलिफ हो, मुनफरिद हो, पुरकशिश हो। जाहिर है नसर पर यह पाबंदी आयद नहीं होती। नसर ज्यादा अच्छी वो है जो बहुत ही वाजे हो और सीधी हो, फौरन कन्वे हो जाए बात। और ये अमल शायर जब इख्तियार करता है तो उसे बहुत सारे तरीके इख्तियार करने पड़ते हैं। यानी वो कह सकते थे, और कितना वो डल होता वो शेर अगर वो ये कहते कि ए हमाला तू बर्रे सगीर की फसील है और तू बहुत ऊंची है। देखिए अच्छा, अगर यही जो शेर मैंने आपकी खिदमत में पढ़ा है जिसको मतला कहते हैं, यानी पहला शेर, अगर मैं इसकी नसर करूं और नसर की सूरत में आपके सामने रखूं तो वो अच्छी नसर नहीं होगी। इसलिए कि नसर को सादा होना चाहिए, बहुत ही बराह रास्त होना चाहिए, उसमें किसी आराइश की, जेबाइश की, खूबसूरतियां पैदा करने की जरूरत नहीं है। लेकिन शायरी में अगर नहीं होगी वो खूबसूरती और वो आराइश तो वो अच्छी शायरी नहीं होगी। चूमता है तेरी पेशानी को झुककर आसमां, तेरी बुलंदी एक तो इतनी है कि तू आसमान को पहुंचा हुआ है, और फिर तू खूबसूरत इतना है, पुरकशिश इतना है कि आसमान भी मजबूर है कि वो तुझे खराज तहसीन पेश करे और तेरे हुस्न जमाल से मुतासर। देरीना रोजी का मतलब होता है तवील उम्र, बुढ़ापा कह लीजिए। ये जो पैदा है ये वो पैदा नहीं है जो आमतौर पर उर्दू में इस्तेमाल होता है, ये फारसी वाला है और उर्दू में भी राज रहा। इसका मतलब है जाहिर, यानी तुझ में पुराना होने के कोई असरात जाहिर नहीं है, तू बूढ़ा नहीं लगता बिल्कुल, तू उसी तरह जवान है, उसी तरह जिंदा है बिल्कुल। बड़ी कई दिन आए कई दिन गए, सदियां गुजरी, तेरी जवानी बरकरार है। फिर अगला जो शेर है जिसमें कलीम का जिक्र आया, ये हजरत मूसा जो अल्लाह के पैगंबर है उनका लकब है। और शायरी में जब इस नौयत की कोई बात हो, कोई एक लफ्ज आए
जिससे कोई पूरी तारीखी शख्सियत या कोई पूरा तारीखी वाक्या हमारे जहन में आ जाए, तो उसको कहते हैं तल्बीह। तल्बीह का मतलब है, ये अरबी लफ्ज है, इसका मतलब है इशारा करना। एक लफ्ज कहकर शायर वो पूरी दास्तान और वो पूरा पस मंजर बयान करने से बच जाता है, वो एक मुख्तसर रास्ता इख्तियार करता है। अब जब हमने कलीम भी पढ़ लिया, तूर भी पढ़ लिया, तो हमें मालूम हो गया कि ये उस वाक्य की तरफ इशारा है जिसमें अल्लाह के नबी हजरत मूसा ने एक पहाड़ जिसका नाम तूर है उस पर अल्लाह का नूर देखा था, अल्लाह की तजल्ली देखी थी, और फिर उनका अल्लाह से गुफ्तगू का सिलसिला उस्तवार हो गया था। इसीलिए तो उनका लकब कलीम पड़ा, जो बातें करता है या जिसको ये सआदत हासिल है। कि उस हजरत मूसा के लिए तो एक जलवा था ना जो तूर पे था, और तू सारे का सारा बसीरत वाली आंख के लिए जलवा खुदा है। चश्मे बीना, ऐसी आंख जो देख सकती हो, हर आंख देख सकती है, लेकिन चश्मे बीना उसे जिसको इकबाल ने दीदावर भी कहा, जिसमें बसीरत हो, जो कुछ तज्जिया कर सके, कुछ नताइज तक पहुंच सके। अच्छा, बज़ाहिर हमें ये लग रहा है कि इन्होंने तूर से भी बढ़ा दिया है उसको, हमाला को, ऐसा हरगिज नहीं है। ये वो ट्रिक है या वो खसूसियत है जो शुआरा इस्तेमाल करते हैं। फिर इससे वो बात भी वाज़े होती है जो मैंने अर्ज की थी कि तू तजल्ली है सरापा चश्मे बीना के लिए, यानी इस मंजर को भी देखना है तो चश्मे बीना से देखना चाहिए, महज तफन्नुम के लिए, तफरीह के लिए और वक्त गुजारी के लिए ना देखा जाए। जो किसी मकसद के लिए अपने बातिन के हुस्न में इजाफा करने के लिए देखेगा इस मंजर को, तो यकीनन ये उसके लिए बहुत मुफीद साबित होगा और उसके लिए ये पूरी एक किताब हिकमत होगी। जाहिर की आंख से अगर हम देखेंगे तो तू एक महज पहाड़ है, तू अपनी पासबानी भी करता है, अपनी हिफाजत भी करता है, और ये जो बर्र सगीर है इसके लिए एक फसील है, इसका भी तू एक तरह से पासबान है। फिर शायराना अंदाज में उन्होंने कहा कि अगर तू एक दीवान है, यानी शायरी की किताब है, तो फिर अजीब गरीब किताब है कि तेरा पहला शेर आसमान है। अजीब बुलंदी, यानी वो जो है पहाड़, उसको कह रहे हैं कि तू अगर एक शायरी की किताब है तो इतनी अजीम किताब है कि तेरा पहला शेर ही आसमान है, इतना बुलंद है, मतलब तुलू होने की जगह। और शायरी में पहले शेर को मतलब कहते हैं, दीवान होता है शायरी का मजमुआ, कलेक्शन जो जिसमें इकट्ठी कर दी जाती है शायरी, दीवान। तू इंसान को तन्हाई में ले जाता है, खलवत में ले जाता है, जहां उसे सोचने और समझने का मौका मिलता है। आप मुलाहिज़ा फरमाएं तो पूरी दुनिया में और पूरे मजाहिब में बड़े बड़े लोग वाबस्ता रहे हैं पहाड़ों से। खुद हमारा दीन इस्लाम, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहाड़ों पे आते जाते रहे। आप अंदाज़ा कर लीजिए कि इस वक्त मक्का इतना सा है तो उस वक्त कितना होगा। तो उस मक्का में ना कोई शोर था ना गुल, तो फिर किस तन्हाई के लिए और किस शोर गुल से बचने के लिए रसूल करीम तशरीफ ले जाते थे उन पहाड़ों पर। सिर्फ ये मैं इशारा करूंगा कि तमाम पैगंबर, बहुत सारे शुआरा और बहुत सारे मुफक्किर वो पहाड़ों पे आते जाते रहे, कुछ वक्त बिल्कुल अलग थलग गुजारने के लिए और फितरत के बहुत ही करीब होकर रहने के लिए, और उससे उन्हें बहुत कुछ हासिल हुआ। इसलिए कि ये जो रोजमर्रा की जिंदगी है और इसकी अजीब गरीब जो कैफियतें होती हैं, इतने बजकर इतने मिनट पर ये करना है और फलां करना है फलां करना है, इसका अपना एक फायदा, लेकिन इसका अपना एक नुकसान भी है। बिलउमूम हम तमाम जरूरी काम करते हैं, बड़े काम नहीं कर पाते। जरूरी काम करते रहना भी अच्छी बात है, लेकिन महज जरूरी काम करके इस दुनिया से चले जाना तो मेरे ख्याल है इतनी कोई अजीब सूरत हाल होगी। बड़े काम के लिए वो तवानाई चाहिए
अपनी शख्सियत में और उसकी सलाहियतों का इकट्ठा हो जाना और एक अज़्म का पैदा होना कि उसके बाद ये करना है, उसके लिए शायद ये तमाम लोग ऐसी कैफियतों में जाते थे। तो यहाँ वो ये कह रहे हैं कि ऐ हमाला, तुझ में ऐसी बहुत सी जगह हैं और ऐसे बहुत से मकामात हैं जहाँ ऐसे लोग खलवत इख्तियार कर सकते हैं। और एक हमाला की तारीख, तो इस खित्ते में जितने भी मजाहब रहे हैं उनमें महात्मा बुद्ध के पैरोकार भी हैं, उनमें हिंदू मजहब के पैरोकार भी हैं और उनमें मुसलमान भी हैं। मुसलमानों में से भी जो सूफी और अराफा होते थे, साहेब दिल लोग होते थे, और उन दूसरे तमाम मजाहब में भी वो हमाला में बहुत आते जाते थे और बहुत सो की अभी वहाँ यादगारें मौजूद हैं। फलां ने फलां जगह चिल्ला काटा, ये गार फलां बुजुर्ग से मंसूब है, ये फलां से मंसूब है। तो ये इशारा किया उन्होंने कि तेरी गोद में कितने फलसफियों ने, कितने मुफक्किरों ने, कितने शायरों ने और कितने सूफियों ने पनाह ली थी और तूने उन्हें अपने आगोश में यूं पाला जैसे माँ बच्चे को पालती। फिर जनाब वही ऊंचाई का जिक्र किया, बर्फ ने बांधी है दस्तारे फजीलत तेरे सर। एक ही बात देख लें कि कितने मुख्तलिफ तरीकों से वो बयान कर रहे हैं। हर बार जब हम ये ऊंचाई का जिक्र करते हैं या वो कोई ऐसा मिसरा या शेर आता है तो हमें लगता है कि ये कोई नई बात है और मुख्तलिफ बात है। तू बहुत ऊंचा है और चोटी पे बर्फ रहती है और वो बर्फ यूं दिखाई देती है कि अगर तू एक इंसान है या तेरा एक वजूद है तो तेरे सर पे पगड़ी बंधी हुई है। दस्तारे फजीलत उस पगड़ी को कहा जाता था, अब भी कहा जाता है, जो तालिबिल्म अपना पूरा तालीमी जमाना गुजार लेते थे और उनको जब डिग्री मिलती थी तो उसकी अलामत के तौर पर उनके सर पर पगड़ी बांध दी जाती थी, उसको दस्तारे फजीलत कहा जाता था और वो बड़ी इज्जत और शरफ की बात थी। इसी तरह रूहानी जो शागिर्द होते थे वो भी अपने अपने सूफी मुर्शिदों से जब वाबस्ता होते थे और वो किसी मंजिल तक पहुंच जाते थे तो उनको भी पगड़ी बंधवाई जाती थी, जो इस बात का ऐलान होता था कि इन्होंने जिस सतह पे और जिस मरहले में दाखिल हो के अपने लिए कोई सीखना चाहा वो इन्हें हासिल हो गया और हम इसकी सनद देते हैं और तायीद करते हैं। और ये जो टोपी है ना तेरे सर पे बर्फ की, ये आसमान और सूरज पे हंसती है, यानी ज्यादा खूबसूरत है और उसको मजाक करती है कि तू भाई क्या सूरज बना फिरता है, देख मेरी शान देख। इसलिए कि उसी सूरज की किरणों से ये खुद भी तो चमकती है। बर्फ पे जब सूरज पड़ती है तो उसकी चमक बहुत अजीब गरीब होती है। कुलाह भी टोपी को कहते हैं, मेहर सूरज को कहते हैं, आलम ताब दुनिया को चमका देने वाला, मेहर आलम ताब दुनिया को चमका देने वाला सूरज। इसके बाद ये मुख्तलिफ मनाजिर हैं जो बहुत सीधे से हैं। एक एक लफ्ज पहनाए फलक, पहना का मतलब है वुसअत, चौड़ाई फैलाओ, फारसी लफ्ज है ये। चश्मा दामन तेरे दामन में से जो चश्मा फूटता है वो, आईने सयाल बहुत खूबसूरत है, पानी के लिए ऐसा लफ्ज और ऐसी तरकीब बनाई इकबाल ने, पिघला हुआ आईना, इतना साफ और इतना शफाफ है तेरे चश्मे का पानी, तेरे दामन से जो चश्मा निकलता है कि यूं लगता है जैसे आईना है पिघला हुआ, उसमें तस्वीरें बनती हैं, सारे मंजर उसमें मुनक्किस हो रहे हैं। आप जरा इसकी लताफत को महसूस करें, तसव्वुर करें जरा जहन में कि एक आईना है बड़ा और आप उसको यूं वो हिल रहा है जैसे पानी हिलता है। अब्र के हाथों में राहवार है, हवार, राहवार कहते हैं सवारी, खास तौर पे घोड़ा। फरते तरब, हाय क्या फरते तरब में झूमता जाता है, बेपनाह खुशी से और सरमस्ती से झूमते चले जाते हैं बादल और यूं हैं। आगे तशबीह इसको कहते हैं जो आगे आ रही, जब हम किसी चीज को किसी चीज जैसा करार दे के समझाने की कोशिश करते हैं या बेहतर शायरी के लिए ये एक तरीका इख्तियार करते हैं। फीले बेजंजीर, फील हाथी, ऐसा हाथी जो बंधा हुआ ना हो, जंजीरों में जकड़ा हुआ ना हो,
उस हाथी का तसव्वुर कीजिए जो आजाद हो गया उस जंजीरों से, काली घटाओं को और बड़े बड़े बादलों को फीले बेजंजीर कहा ना जी। जुबान है बर्ग पत्ते की जुबान, बर्ग पत्ते को कहते हैं, गुलची फूल चुनने वाला, फूल तोड़ लेने वाला। और इसमें मफहूम यह है कि हमाला के दामन में कितने ही ऐसे सब्जाजार हैं और कितने ही ऐसे चमन हैं जिन तक अभी इंसान पहुंचा ही नहीं है, और वो खुद रौ हैं, किसी माली ने उनको नहीं लगाया, खुद ब खुद वो पैदा हुए हैं अल्लाह की कुदरत से और उसकी कारीगरी से, और अभी इंसान का वहां आना जाना नहीं हुआ। आप में से कोई अगर मदद करे, कोई लफ्ज जल्दी जल्दी देख लें, आगे देखना हो तो फराज कोह का मतलब है पहाड़ की बुलंदी, फराज ऊंचाई को कहते हैं, इसका उलट है नशेब। आप उर्दू में आमतौर पर इस्तेमाल करते हैं नशेब व फराज। कौसर और तस्नीम ये चश्मे या नहरें हैं जन्नत की, उनके नाम हैं, साकी कौसर, क्या जी हाँ जी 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 इराक, इराक एक तो मुल्क का नाम है जो हम जानते हैं, इराक एक राग का नाम है मशरकी मौसीकी में, अरब में भी और ईरान और सेंट्रल एशिया में भी। इराक लैली शब मैंने पढ़ा था, ये लैला शब है असल में, रात की लैला। अब इसमें खूबसूरती ये पैदा की गई कि अरबी में रात को लैल कहते हैं ना, और वो जो मजनू की महबूबा थी लैला, उसके बारे में भी कहा जाता है कि वो उसका रंग फेयर नहीं था और काली थी, और वो काली थी और खलीफा वक्त ने उसको बुला के कहा कि जनाब मजनू दीवाना हुआ हुआ है और चर्चे हैं और वो शायरी करता है और मैं ज़रा देखूं उस लैला को। जब उसने देखा तो उसने कहा भाई आप तो इस काबिल नहीं है कि आप पर ऐसी शायरी की जाए और आपके लिए यूं दुनिया छोड़ दी जाए। तो उसने खट से जवाब दिया कि हुजूर वाला आपसे किसने कहा है कि आप देखें और शायरी करें, इसके लिए मजनू काफ़ी है और लैला को देखने के लिए होनी भी मजनू की आँख चाहिए। ये अजीब फलसफा है उसने ये कहा था किताबों किताबों में और तारीखों तस्करों में लिखा हुआ। तो इन्होंने एक शायर ने देखिए उसके तसव्वुर ने, ये जो शायरी है ना ये भी ख्वाब ख्याल की तरह होती है और उसकी कोई जस्टिफिकेशन और कोई लॉजिक बिलोंग नहीं होती। यानी अगर आप सवाल करें कि रात को लैला क्यों बना लिया भाई, कोई जवाब नहीं है इसका। जाहिर है एक मंजर शायर बयान करना चाहता है तो उसके लिए वो अपने तौर पर कोई ना कोई तरीकाकार इख्तियार करेगा। रात की लैला ने, रात की महबूबा ने जब आती है और अपनी जुल्फें, रसा का मतलब है लंबी दराज, लंबी जुल्फें वो खोलती है। तो आबशारों की आवाजें, वो झरने जो तेरे दामन से फूट रहे हैं, वो दिल को खींचते हैं अपनी तरफ, बुलाते हैं दिल को। इसके बाद अगले सफ़े पे देखिए तकल्लुम एक लफ्ज़ है, तकल्लुम का मतलब है गुफ्तगू, कलाम और तकल्लुम वही है जी, मुतकल्लम बात करने वाला, इसको हम तकल्लम नहीं कहेंगे, तकल्लम कहेंगे गुफ्तगू। यानी शाम की खामोशी इतनी खूबसूरत है कि उस पर हजार गुफ्तगुएं कुर्बान। इसी तरह आगे लफ्ज तफक्कुर, तफक्कुर का मतलब है गौर व फिक्र करना। रंगे शफक, शफक वो लाली होती है जो आसमान पर नमूदार होती है जब सूरज तुलू होता है और जब सूरज गुरूब होता है। इकबाल की शायरी में आप इस लफ्ज का इस्तेमाल बकसरत देखेंगे। अभी से ये जहन नशीन कर लें, आगे आसानी हो जाएगी कि इकबाल की शायद कोई नज्म ऐसी होगी जिसमें रोशनी, नूर और मनाजर फितरत के वो हिस्से जिनमें रोशनी और रंग का इस्तेमाल है वो ना हो। रोशनी है बेहद तो हिसाब, नूर की कोई ना कोई बात होगी और खूबसूरत रंगों की बात आएगी। इसीलिए हम कहते हैं कि वो अनासर फितरत के भी शायर हैं। अनासर फितरत वो हैं जिनसे जिंदगी जन्म लेती है। और किसी आदमी के फिक्र को समझने के लिए ये देखना चाहिए
कि बेसाख्ता उसका जहन या उसका फिक्र जाता किधर है, किन तशबीहों, किन इस्तारों, किन लफ्जों की तरफ जाता, और वो अल्फाज और तशबीहें और इस्तारे लाइव हैं या डेड हैं, उनमें कोई तख्लीकियत है या बिल्कुल मुर्दा है। तो इसलिए मैंने अभी ये आपसे कह दिया। गाजा, गाजा होता है सुर्खी, जी हाँ, मेकअप का सामान, बिल्कुल सही। मस्कन है ठहरने की जगह, आबाए इंसान, इंसान के आबा अजदाद, फोर फादर्स। इसका मतलब यह है कि इकबाल ये समझते थे और वजह तौर पर समझते थे कि इब्तदाई इंसानों की आबादियां थीं हिमालय के आसपास। हम जानते हैं कि कहा जाता है कि जन्नत से जब हजरत आदम का नुजूल हुआ तो वो सरांदीप में हुआ, तो वो भी बिल्कुल नवाह में है। सीधी सादी जिंदगी, ये इकबाल को हमेशा पसंद रही, सादा, जिसमें तकल्लुफात ना हो, बहुत ही गैर जरूरी आरायशें ना हो। जब तकल्लुफात और आरायशें बढ़ती हैं तो बहुत अक्सर औकात ये होता है कि इंसान की ओरिजिनलिटी, उसकी सादगी, वो दम तोड़ देती है, क्योंकि वो फिर उन्हीं तकल्लुफात और उन्हीं झंझटों में फंसा रहता है। पर इकबाल ने हमेशा पसंद किया और उसका जिक्र बार बार उनके यहाँ हमें नजर आता। वो इब्तदाई जिंदगी जब इंसानी मुआशरे अपनी सादा तरीन शक्लों में थे और बहुत फितना फसाद और मुश्किलात और अजियतें और तकलीफें, और वो तरक्कियात जो खुद इंसान के गले का फंदा बन गई, फिर वो भी नहीं थी, फितरत के करीब था बिल्कुल इंसान। उस जमाने की कोई बात सुना आपने, महसूस किया कि इतनी अजीम शान मंजरिया नज्म लिखने के बाद, इतने खूबसूरत अंदाज में, इतनी कामयाब नज्म कहने के बाद, वो आखिरी हिस्से में, इसको हम बंद कहते हैं यानी टुकड़ा, वो इकबाल आ गए जो फिर जिंदगी भर उनका रंग रहा। किसी भी मंजर से वो फिर अपनी असल की तरफ जाएंगे, वहां लिव करना चाहेंगे और ये चाहेंगे कि वो दौर तरीके, वो मनाजिर सारे आज की दुनिया में फिर आ जाना चाहिए। अब वो लुत्फ महसूस किया ना शायर ने, जरा समझने की कोशिश करें, पूरे मंजर से लुत्फंदोज हुए, उसको हर हर तरह से खराज तहसीन पेश किया। जब आदमी बहुत खुश होता है या बहुत अफसरदा होता है तो वो उस तरफ खींचता है जहां उसकी तस्कीन होती है, उस वक्त उसे उसकी जरूरत महसूस होती है, खुशी में भी और गम में भी। तो इतने खुश कुन मंजर के बाद इकबाल कहते हैं कि जी बिल्कुल ठीक, ये सारी मुझे उस जमाने की बात बता जब इंसानी तहजीब और तमद्दन और इंसानी बस्तियां तेरे दामन में आबाद हुई थी और उनकी जिंदगी बड़ी सादा थी, किसी नौयत की कोई पेचीदगी और तकल्लुफ उसमें न था। फिर वो अपने फिक्र से कहते हैं, तसव्वुर का मतलब है ख्याल, इमेजिनेशन आप कहें उसको, कि ऐ मेरे ख्याल, ऐ मेरी सोच, तू मुझे उस दुनिया में ले जा, वो मंजर दिखा जिसका मैंने पहले जिक्र किया है, जहां जिंदगी बड़ी सादा थी और ये तकल्लुफात नहीं थे। जितने तकल्लुफात आते हैं ना, तो वो इंसान को बहुत सारा कंप्रोमाइज करना पड़ता है, उसकी अच्छाइयां भी शायद कम होती जाती हैं। जितना आदमी सादा होगा उसमें वो काबिल भरोसा खूबियां और वो औसाफ जो बहुत काबिल कदर इंसानी औसाफ हैं वो ज्यादा होंगे। दौड़ पीछे की तरफ है गर्दिश अय्याम, तो ये इकबाल का मिसरा ज़र्बुल मसल है, पूरा उनका निजाम फिक्र। अच्छा, यहां ये एतराज एक हो सकता है और बहुत सारे लोग चूंकि करते हैं कि क्या ये रजअत पसंदी है, रजअत का मतलब भी लौटना होता है, वापस चले जाना, रुजू कर लेना। रजअत पसंदी आज एक इस्तेलाह बन गई, यानी कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हर हाल में मौजूदा सूरत हाल पे नाखुश रहते हैं और पनाह ढूंढते हैं माजी में, हमारा माजी ये था ये था ये था, और वही फख्र करते रहते हैं और बहुत ज्यादा वो हाल में और मुस्तकबिल में दिलचस्पी नहीं लेते। मेरा ख्याल है इकबाल इससे बरी उज़्ज़िमा है, इकबाल उस कैटेगरी में ताल्लुक उस कैटेगरी से हरगिज़ नहीं है, इसलिए कि इन्होंने हाल पे भी बहुत तवज्जो दी जैसा कि हम आगे देखेंगे, और मुस्तकबिल के बारे में बहुत सारे नस्बुल ऐन आदाफ और मकासिद मुतय्यन किए।
इतने बड़े पैमाने पर जब एक निज़ाम फ़िक्र तश्कील पाता है या उसका इजहार होता है तो उसके लिए ज़रूरी है कि उसकी बुनियाद में उसका माजी हो। और अगर खुश नसीबी से मेरा माजी खुशगवार है और काबिल फ़ख्र है तो मैं उसे क्यों भूलूंगा, क्यों भुलाना चाहूँगा। काबिल फ़ख्र जो है कतन काबिल शर्मिंदगी नहीं है। तो ये वो है दौड़ पीछे की तरफ है गर्दिश अय्याम। तू हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि भाई तू उसी गारों वाले और पत्थरों वाले जमाने में ले चल मुझे, मैं वहां जिंदा रहना चाहता हूँ। हरगिज़ है ये, बल्कि है असल में ये है दौड़ आगे की तरफ है गर्दिश अय्याम। तू ये जहन में होना चाहिए जी। अहदे तिफली, बचपन का जमाना। बांग दरा में चार पांच नज़में ऐसी हैं जो बचपन के ज़माने के बारे में हैं या बच्चों के बारे में हैं, और इसका इस एतबार से कभी किसी ने मुताला नहीं किया कि बच्चों की नफ्सियात से कितनी गहरी दिलचस्पी थी इकबाल को और उन्होंने किस तरह उसे बयान किया। अब जदीद माहरीन नफ्सियात की आरा आप देखें कि बच्चे की जो शऊर की उम्र होती है वो 3-4 साल से शुरू होती है और 10-12 साल तक उसके दिल दिमाग ने जैसा बनना होता है बन जाता है मोर और लेस, और बाद की ज़िंदगी में वो उसको बेहतर करता जाता है और कुछ कमी पेशी करता जाता है, मोटी मोटी चीज़ें उसकी तय हो जाती हैं। एक ये दूसरी बात यह है कि इकबाल आला इंसानी कदरों के शायर हैं, हुस्न के, खैर के, सदाकत के और मासूमियत के। तो बच्चे मासूमियत का इस्तआरा है, तो ऐसी नज़मों में से सिर्फ एक नज़्म ये मुंतखब की गई और उसमें हमें वो नुक्ता नज़र आएगा कि इकबाल बच्चों को या बचपन को किस तरह से देखते हैं और उसको किस तरह से बयान करते हैं। थे दियारे नौ ज़मीनों आसमां मेरे लिए, वसअत आगोश मादर एक जहां मेरे लिए, थी हर एक जुम्बिश निशाने लुत्फ जहां मेरे लिए, हरफ़ बे मतलब की खुद मेरी जुबां मेरे लिए, दौरे तिफली में अगर कोई रुलाता था मुझे, शोरिश जंजीर दर में लुत्फाता था मुझे। अब तो जंजीर दर भी नहीं है ना, दरवाज़ों में कुंडियाँ नहीं होती हैं उस तरह की जिनको तकते रहना हाय वो पहरों तलक सुए कमर, वो फटे बादल में बे आवाज़ पा उसका सफ़र, पूछना रह रह के उसके कोह सहरा की खबर, और वो हैरत दरोगे मसलहत आमेज पर, आंख वक्फे दीद थी लब मायले गुफ्तार था, दिल न था मेरा सरापा ज़ौक़े इस्तिफ़सार था। इसमें मुश्किल अल्फाज आप देख लीजिए। दयार, दयार कहते हैं इलाके को, नौ होता है नया, नया इलाका। मैं एक रूह था और अल्लाह ने जब मुझे आलम जिस्म में मुंतकिल किया, फिर मुझे जाहिर होने का हुक्म दिया, मेरी विलादत हुई तो मैं आया, तो मेरे लिए ये सब नया था, ये जमीन और आसमान नए थे। बच्चों में जो हैरत होती है उसका तसव्वुर करें, वही हैरत तजस्सुस का बीज बो देती है। चुनांचे ऐसे ऐसे सवालात आप बच्चों से सुनते होंगे और कसरत से सुनते होंगे, उसका सबब यही है। एक तो वो बहुत जल्द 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 हर सवाल का जवाब चाह रहे होते हैं, हर एक चीज़ की रीज़न उनके पास होनी चाहिए, तब वो जो उनका छोटा सा निज़ाम होता है फिक्र का वो तब सेटिस्फाई हो सकता है। एक बुजुर्ग आदमी ने अपने नौजवान बेटे को बुलाया और उससे पूछा कि बेटा ये क्या है। उसने कहा अब्बा जी कवा है। दूसरी दफ़ा फिर पूछा, 4-5 दफ़ा पूछा तो उसने झल्ला के कहा कि बाबा आपको बता दिया है, आपको दिखाई भी दे रहा है ये कब्बा है। उसने कहा बेटा मुझे सिर्फ ये याद आ गया था आज से 20 साल पहले इसी जगह पे तूने मुझसे ये पूछा था और 25 बार मैंने तुझे बताया था और मैंने माथे पे बल नहीं डाला था, तेरे हर बार सवाल करने पर तुझे बताया था कि ये कब्बा। खैर वो फ़र्क आ जाता है उम्र के साथ साथ। माँ की जो गोद थी वो मेरे लिए कायनात थी, पूरी दुनिया थी, मैं समझता था सारा कुछ यही है बस। जाहिर है वो जो जितनी भी एक्टिविटीज़ थी सारी वहीं तक थी महदूद, और उससे वो रहमत भी मिलती थी, शफकत और मोहब्बत भी मिलती थी, और किसी चीज़ की ज़रूरत भी नहीं थी। जुम्बेश होता है हरकत, हिलना जुलना, लुत्फ जान रूह के सुकून का और रूह के लुत्फ उठाने का।
जो भी कोई मुझे हिलाता जुलाता था या कहीं भी कोई मूवमेंट होती थी, मैं उससे बहुत लुत्फ महसूस करता था। आप बच्चों को देखें, कहीं से भी कुछ हिलता जुलता नजर आए तो उधर टिकटिकी बांध लेंगे बिल्कुल पूरी तरह। मैं बोल नहीं सकता था, अगर बोलता भी था तो खुद वो बेमानी लफ्ज होते थे, औरों की भी समझ में नहीं आते थे, खुद मेरी समझ में भी नहीं आते थे। और अगर मुझे कोई रुलाता था या मुझे रोना आता था तो फिर मुझे चुप कराने के लिए, असल में तवज्जो बटाने के लिए, और जब तवज्जो बटती है ना तो वो रोना बच्चा भूल जाता है, उसको और चीजें। और बुनियादी इंसानी फितरत भी यही है, हमेशा अपना जायजा लीजिए और उनका जायजा लीजिए। एक मुश्किल या एक मरहले में फंस जाए तो वो कुछ और उधर अगर जहन लग जाए तो फिर वो भूल जाता। दरवाजे की जो वो कुंडी होती थी पुरानी तर्ज की, उसको हिला के उसकी आवाज से मुझे खुश किया जाता था और मेरी तवज्जो उधर हो जाती थी। और असल में मैं कह के वो पूरे बच्चों की नुमाइंदगी कर रहा है शायर। अच्छा, ये बच्चा जरा मुख्तलिफ भी है। पहरों ये चांद को देखता रहता था, उसमें मन हमें खो जाता था। ये भी एक स्टडी है कि जो जिन लोगों में फनून लतीफा के या फलसफे के असरात ज्यादा होते हैं, उनके जीन्स में ये चीजें या उनका फ्यूचर उन फील्ड्स में बहुत आगे बढ़ सकता है, वो मनाजिर फितरत में बहुत ज्यादा दिलचस्पी लेंगे या खामोश तबाह होंगे शुरू ही से। तो जनाब, ये बच्चा पहरों देखता रहता था चांद की तरफ और लुत्फ उठाता था कि वो कितने दबे पांव बादलों में सफर किए जा रहा है, चांद गुजरता जा रहा है, गुजरता जा रहा है, और उसमें जो आसमान पर और चांद में जो धब्बे होते हैं उसको ये बच्चा समझता था कि जी ये कोई वीराना है और ये कुछ पहाड़ हैं। और देखिए ना, वो पुराने जमाने में बताया जाता था कि चांद में एक बुढ़िया है, वो बैठी है, देखें वो चरखा कात रही होती है। तो बच्चों को बहलाने के लिए तरह तरह के उसमें से बताए जाते हैं। माओ ने अपने भाइयों से मोहब्बत के इजहार के लिए बच्चों को उसका नाम ही और कर दिया, चंदा मामू। कि जी वो उसके पहाड़ों और सहराओं के बारे में सवालों जवाब का सिलसिला ही खत्म नहीं होता था और फिर हैरत होती थी। अब हैरत होती है, ये जो हैरत है जाहिर उस वक्त नहीं होती थी, उस वक्त तो उसको सच समझा जाता था। दरोह होता है झूठ, मसलहत आमेज, जो किसी मकसद के लिए, किसी बेहतरी के लिए, किसी भलाई के लिए झूठ बोल दिया जाए। फारसी के एक शायर और मुसन्निफ हैं, उनका नाम है सादी शिराजी, उन्होंने सबसे पहले ये लफ्ज इस्तेमाल किया था, दरोगे मसलहत आमेज। वो कहते थे ये फलां पहाड़ है, ये है, वो है, तो आप पता चलता है कि अच्छा वो तो सारा झूठ था और मुझे बहलाने के लिए या मेरे सवालों के जवाब देने के लिए वो था। आंखें जो थीं वो सरापा नजारा थीं, मुसलसल देखती जाती थीं, देखती रहती थीं। होंठ चाहते थे कि गुफ्तगू का आवाज करें, बोलना शुरू कर दें, और दिल यूं था कि दिल नहीं था, जैसे सवालों की गठरी है। सरापा ज़ौके इस्तिफ़सार, इस्तिफ़सार का मतलब है सवाल करना, पूछना, इस्तिफ़सार। बहुत मुख्तसर ये नज़्म है और बहुत ज़ोरदार नज़्म है ये, और इसमें बचपन की अहम कैफियतों को मुजस्सम कर दिया गया है बिल्कुल। मिर्ज़ा ग़ालिब उर्दू के एक अजीम शायर, फारसी के शायर भी हैं, और बर्रसग़ीर में जो मुफक्किर शुआरा पैदा हुए हैं उनमें से ग़ालिब भी हैं। अल्लामा इकबाल ने बहुत सारे शायरों पर नज़में कही हैं, ख़ास तौर पर उन्होंने एक शायर से इस्लाह ली थी, यानी अपनी शायरी उनको दिखा विखा कर चेक करवाई थी थोड़ी बहुत इब्तिदा में। उनका नाम था दाग दहलवी। दाग के बारे में एक नज़्म है, इसी बांगे दरा में है। फारसी के एक शायर थे उर्फी शिराजी, उनके बारे में एक नज़्म है। अंग्रेज़ी के मारूफ शायर शेक्सपियर के बारे में एक नज़्म है, और कहीं कहीं अलग नज़में नहीं हैं लेकिन इशारे हैं, और खराज तहसीन उन्होंने पेश किया है बहुत सारे मशरक़ और मगरब के शायर पोइट, जलालुद्दीन रूमी और बहुत सारे, यानी शायरों के अलावा फ़लसफ़ियों और मुसन्निफ़ीन के बारे में। देखना सिर्फ ये है
कि क्या वो एक शायर के तौर पर दूसरे शायर को ठीक खराज तहसीन पेश करते हैं कि नहीं। देखिए, किसी की अजमत को मानना बड़ा मुश्किल काम है, उसको खराज तहसीन पेश करना उससे भी ज्यादा मुश्किल है। जो ऐसा कर लेता है इसका मतलब यह है कि वो मुखलिस और दयानतदार आदमी और काबिले कदर आदमी है। इस अहद में और कितने शायर हुए हैं, उनके दीवान, उनके कुलियात मौजूद हैं, उनमें से आप रिसर्च कर लीजिए और नताइज से आगाह कीजिए कि कितने लोगों ने अपने मुआसरीन के बारे में या अपने से कुछ पहले गुजरे हुए शायरों को इस तरह का खराज तहसीन पेश किया। हम यहाँ एक मिर्जा गालिब वाली ये नज्म पढ़ेंगे और आगे चल के शेक्सपियर वाली नज्म पढ़ेंगे, बस बाकी जो हैं वो अगर आप खुद मुताला कर लें तो बहुत मुफीद रहेगा। और ये देखिएगा कि इकबाल ने, जो आदमी जिस फन का माहिर होता है ना, वो उस फन के बड़े माहिर को बहुत ही बरमहल दाद दे सकता है, तारीफ कर सकता है। आप क्रिकेट को बहुत अच्छी तरह जानते हैं, तो जब वो खेल रहे होंगे तो आप ज्यादा लुत्फ अंदोज होंगे, और अगर आप बहुत माहिर खिलाड़ी हैं तो जब आप किसी खिलाड़ी की तारीफ कर रहे होंगे तो वो कोई बड़ी बात ही होगी ना कि आप तारीफ कर रहे होंगे। फिर इस सारे पस मंजर में आप देखिए कि इकबाल ने मशरिक और मगरिब के जिन लोगों को खराज तहसीन पेश किया, उनमें शायर भी हैं, मुसन्निफीन भी हैं, फलसफी भी हैं, किस किस तरह से वो मुतासिर कुन अंदाज में उन्होंने ये चीजें बयान की हैं। गालिब का मजार कहां पर है? दिल्ली में है। ये जो मुगलों की हुकूमत थी उसके आखिरी दौर में, बल्कि 1857 का सानहा भी इन्होंने देखा, और 1869 में इनका 69 में इनका इंतकाल हुआ, 1869। फिक्रे इंसान पर तेरी हस्ती से ये रोशन हुआ है, ये इस किताब में बे लिखा हुआ तो ये है परे मुर्गे तखयल की रसाई ता कुजा, था सरापा रूह तू बज़्मे सुखन पैतर तेरा, ज़ेब महफिल भी रहा महफिल से पिन्हा भी रहा। बहुत खूबसूरत है। दीद तेरी आँख को उस हुस्न की मंजूर है, बन के सोजे जिंदगी हर शय में जो मस्तूर है, महफिल हस्ती तेरी बरबत से है सरमायादार, जिस तरह नदी के नगमों से सुकूते को हसार, तेरे फिरदौस तखय्युल से है कुदरत की बहार, तेरी किश्ते फिक्र से उगते हैं आलम सब्ज़ावार, जिंदगी मुजमर है मुजमर, जिंदगी मुजमर है तेरी शोखिये तहरीर में, ताबे गोयाई से जुम्बिश है लबे तस्वीर में, नुत को सौनाज हैं तेरे लबे एजाज पर, महब हैरत है सुरैया रिफत परवाज पर, शाहिद मजमू तसद्दुक है तेरे अंदाज पर, खंदा जन है गुच्चे दिल्ली गुले शिराज पर, आह तू उजड़ी हुई दिल्ली में आरा बीता है, गुलशन वैमर में तेरा हम नवा खाबीदा है। गोएटे को खराज तहसीन पेश कर लिया, यहाँ पर कंपैरिजन भी कर लिया गालिब का और गोएटे का। जर्मन शायर, लुत्फ गोयाई में तेरी हमसरी मुमकिन नहीं, हो तखय्युल का न जब तक फिक्र कामिल हम नशीं, आए अब क्या हो गई हिंदुस्तान की सरजमी, आ ए नजारा आमोजे निगाहे नुक्तबी, गेसुए उर्दू अभी मिन्नत पजीरे शाना है, शम्मा ये सौताई दिल सोजी परवाना है। इकबाल की रूह को मालूम होना चाहिए कि ये सूरत हाल अब भी उसी तरह ही है। ए जहानाबाद ए गहवारा इल्म व हुनर, बहुत बड़ा खराज तहसीन है ये। जहानाबाद दिल्ली का नाम रहा है, शाहजहानाबाद हैं सरापा नालाए खामोश तेरे बामदर, जर्रे जर्रे में तेरे खाबीदा हैं शम्स व कमर, यूं तो पोशीदा हैं तेरी खाक में लाखों गुहर, दफन तुझ में कोई फख्रे रोजगार ऐसा भी है, तुझ में पिन्हा कोई मोती आबदार ऐसा भी है। गालिब बहुत खुश नसीब हैं, इतने बड़े आली दिमाग आदमी ने, इतने अजीम शान शायर ने ऐसा खराज तहसीन पेश किया। हस्ती वजूद जिंदगी,
मुर्ग तखय्युल ख्याल का परिंदा, फिक्र का परिंदा, रसाई पहुंच ताकुजा कहां तक, बज़्म सुखन शायरी की महफिल, ज़ेब महफिल महफिल की रौनक, पिन्हा छुपा हुआ मख्फी, मस्तूर छुपा हुआ, ये सत्र से है। सत्र पर्दे को कहते हैं, मस्तूर जो पर्दे में हो। इसी से मस्तूरा खातून को कहा जाता था और ख्वातीन के लिए मस्तूरात का लफ्ज राज रहा है, वो यही है बिल्कुल। बरबत एक साज का नाम है, सुकूत खामोशी को कहते हैं। फिरदौस तखय्युल ख्यालों की जन्नत, अफकार की जन्नत। किश्त खेती को कहा जाता है, किश्त। मुजमर का मतलब भी है पोशीदा। गोयाई बोलने की कुव्वत, नुत्क बोलने की कुव्वत, एजाज मौजजा। सुरैया एक सितारे का नाम है जो बुलंदी का इस्तारा है। रिफत भी बुलंदी को कहते हैं। शाहिद कहते हैं गवाह को और शाहिद कहते हैं माशूक को, महबूब को, यहां उस मफहूम में आया है। तसद्दुक वही है जिसे सदका कहा जाता है, कुर्बान निसार वारी सदके। खंदाजा है हंसता हुआ मुस्कुराता हुआ। गुंचा दिल्ली, दिल्ली का गुंचा, इससे मुराद है गालिब और गालिब की शायरी। गुले शीराज, शीराज का फूल। शीराज में दो अजीम शायरों ने जन्म लिया, एक तो सादी जिनका नाम मैंने पहले आपकी खिदमत में अर्ज किया, दूसरे हाफिज शीराज जिनके एक पहलू से इकबाल को इख्तलाफ था और एक पहलू के इकबाल जिंदगी भर बेहद मद्दाह रहे। जहां तक मैं समझता हूं इस गुले शीराज से मुराद हाफिज है। नजारा आमोज, नजारा सिखाने वाला, देखने का अंदाज सिखाने वाला। नुक्ता बी बारीक बारीक बातें देखने वाला। और नुक्ता ची क्या होता, ये तो नुक्ता बी हो गया जो बारीक बारीक बातें निकालते। चीन है चुनने वाला, वो जो चुन चुन के वीक पॉइंट्स या प्लस पॉइंट्स जो भी हो, हमारे यहाँ वो उमूमन मनफी मफहूम में लिया जाता है, हर हर चीज पे एतराज करने वाला। मिन्नत है एहसान, मिन्नत पजीर शाना है, मिन्नत पजीर जेर एहसान, एहसान के नीचे होना या एहसान का मुंतजर होना। शाना कंधे को भी कहते हैं, लेकिन यहां शाने से मुराद है कंगी, दूसरा मतलब उसका कंघा है। उर्दू की जुल्फें अभी कंघे की मोहताज हैं, अभी इसने तरक्की करना है। जी आबदार कहते हैं चमकदार, आबदार मोती आखिरी मिस्र में आया। बहुत बड़ा खराज तहसीन है कि गालिब के होने से ये अंदाजा हुआ कि इंसानी फिक्र कितनी अरफा वाला हो सकती है। और एक शायर, एक मुफक्किर शायर उस सलाहियत का कितना गैर मामूली इस्तेमाल कर सकता है, ये तेरे होने से पता चला। गालिब ना हो और गालिब का दीवान अगर ना हो तो ये अंदाजा ही नहीं हो सकता था कि इस सलाहियत से क्या क्या काम लिया जा सकता है। ये जो तीसरा है ना मिसरा, था सरापा रूह तू बज़्म सुखन पैकर तेरा, इसका मतलब ये है कि शायरी की तू जान था, शायरी एक फन है और इस फन की नब्ज़ें तेरी वजह से चल रही थी। और तेरा भी मामला अजीब रहा, तू महफिलों में भी रहा, हर एक को मयस्सर भी रहा और छुपा हुआ भी रहा। ये जो छुपा हुआ होना है वो ये है
कि बहुत सारे अजीम लोगों को उनका जमाना पहचान नहीं पाता, या पहचान लेता है तो उनकी इज्जत अजमत की कदर व कीमत नहीं करता है। जलालुद्दीन रूमी जो अजीम शान मुफक्किर हैं, शायद ही उन जैसा कोई बड़ा शायर और आरिफ कामिल पैदा हो, उनके जनाजे में एक और बड़े मुफक्किर ने जब जनाजा पढ़ा लिया तो जनाजा पढ़ा चुकने के बाद ये कहा कि इस अल्लाह के बंदे को इस रूए जमीन पे किसी ने नहीं पहचाना, ये एक मुसाफिर की तरह, अननोन पर्सन की तरह आया और उसी तरह चला गया। और वो आदमी बहुत बड़ा आदमी था जिसने ये बात की थी। आप अंदाजा फरमा लीजिए कि आज पूरी दुनिया में रूमी रूमी हो रही है, इसके बावजूद खुद उन्होंने भी कहा कि बहुत बड़ा अलमिया ये होता है बड़े लोगों के साथ कि उनको उस सतह पर जाकर नहीं देखा परखा समझा जाता। हर कोई अपने अपनी मर्जी और अपनी अपनी सहूलत और अपने अपने जौक के मुताबिक टुकड़ों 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 में बांट के समझते भी हैं, एक्सप्लॉइट भी करते हैं, यूज भी करते हैं। गालिब का मामला ये बड़ा दर्दनाक रहा कि जी उनकी जिंदगी में उनकी पजीराई नहीं हुई, कर्ज खा तंग करते थे, कर्ज पे कर्ज बेचारे लेते रहे, और जो उनके मुकाबले में आज बहुत सारे ऐसे शुरा हैं जिनके हमें नाम भी नहीं याद और तारीख अदब में भी दफन है उनके नाम, बहुत बड़े शुरा नहीं थे, उन्होंने हुक्मरानी की। तो ये तो अल्लाह का निजाम है। ये इसलिए कहा कि तू ही शायरी की जान था और शायरी की शमा तेरे दम से रोशन थी, और कमाल ये है कि तू छुपा हुआ भी रहा, कोई तुझे जान और पहचान नहीं सका। फिर उन्होंने गालिब की बसीरत को भी खराज तहसीन पेश किया, दीद तेरी आंख को उस हुस्न की मंजूर है। ये जो हुस्न है ये हुस्न अजली है, जमाल इलाही है, जो कायनात की हर हर चीज में जारी और सारी है। इसका मतलब यह है कि एक बार ये समझते हैं कि गालिब हकीकत का और सदाकत का मतलाशी था, और वाकयतन ऐसा है। हर बड़ा आदमी या काबिले जिक्र शायर उसी एक हुस्न का मतलाशी होता है। फूलों में भी अगर मंजरी शायरी कर रहा है तब भी, अगर और सिफात इंसानी के बारे में बात कर रही है तो उसका मकसद वही है जो बहुत बड़ा, बल्कि उसको कहना चाहिए कि हुस्न अव्वल और हुस्न अजल और हुस्न अबद। फिर उनके जो खूबसूरती है कलाम की, उसे कहा कि तेरा ये जो साज है यानी तेरा जो शायरी है इससे रौनक है कायनात में और हमारी सोचों में, बिल्कुल यूं जैसे पहाड़ों की तन्हाई में नदी के नगमे होते हैं, जल तरंग होता है। जल तरंग कहते हैं पानी की आवाज को। और अल्लाह ताला ने तुझे ख्याल की और फिक्र की ऐसी सलाहियत दी थी कि वो जन्नत थी पूरी, और उसमें कायनातें और दुनियाएं पैदा होती थी, फूटती थी यूं जैसे सब्जा फूटता है खुद बहुत। तेरी किश्ते फिक्र से उगते हैं आलम सब्जावार, तूने नई दुनियाएं तख्लीक की। हकीकत ये है कि गालिब ने उर्दू जबान में और उर्दू की फलसफियाना शायरी में ऐसा ही कारनामा अंजाम दिया है। यानी ऐसा नहीं कहा जा सकता कि इकबाल ने महज खानापुरी की है या बात बढ़ा चढ़ा के बयान की है, कतन ऐसा नहीं। ये बिल्कुल सदाकत पर मबनी है शायरी। इसके बाद ये जो जिंदगी मुजमर है तेरी शोखी तहरीर में, इसमें खूबसूरती ये है कि दीवान गालिब का जो पहला शेर है, नक्श फरियादी है किसकी शोखी तहरीर का, कागजी है पैरहन हर पैकर तस्वीर का, उसकी तरफ इशारा किया बहुत ही खूबसूरती से कि तेरी तहरीर में और तेरी गजलों और नज्मों में जो लताफत है और शरारत है और शोखी है उसमें जिंदगी पोशीदा है। गालिब इकबाल को इसलिए भी पसंद थे कि गालिब ने वो मनफी नौयत की शायरी कभी नहीं की, बल्कि जिंदगी और हरारत और हरकत जो इकबाल की फिक्र के बुनियादी पहलू हैं वो है गालिब की शायरी। बुलंद मकासिद और उनके लिए मुसलसल जद्दोजहद,
और तेरा कमाल यह है कि अगर तू तस्वीर भी बनाए तो वो बोल लेना चाहती है और वो बोल सकती है। तावे गोयाई से जुम्बेश है, यूं लगता है कि तेरी बनाई हुई तस्वीर के होंठ हिल रहे हैं और वो बात कर रही। खुद जो बोलने की कुव्वत है उसे तेरी गुफ्तगू पे हजार हजार बार वो कुर्बान जाए। और तेरी फिक्र इतनी ऊंची उड़ी कि वो जो सबसे ऊंचा सितारा है जिसको हम सुरैया कहते हैं वो भी हैरत ज़दा है कि एक इंसान की फिक्र की इतनी ऊंची उड़ान भी हो सकती है। और जो ख्यालात और अफकार तूने अपनी शायरी में बयान किए हैं उन पर ख्यालों और मौजूआत का महबूब कुर्बान हो, फिर उससे बढ़कर तूने उसका हक अदा किया है और इस फन्ने शायरी को इतना बुलंद कर दिया तू कि पहले जो चटाने थी शायरी में सादी और हाफिज शिराज पे जिनको नाज है और शायरी की पूरी दुनिया को जिन पर नाज है उनके लिए भी बायस रश्क हो गया दिल्ली तेरी वजह से, सिर्फ गालिब की वजह से। इससे ये मुराद भी लिया जा सकता है कि गालिब का फारसी कलाम पेश नजर है क्योंकि शिराज के लोगों ने तो उर्दू में शायरी नहीं की है, उन्होंने तो फारसी में शायरी की। और खुद गालिब भी जो है उनकी सनद भी ये ले लेनी चाहिए कि वो अपने उर्दू कलाम के मुकाबले में अपने फारसी कलाम को तरजीह देते थे और यही रवायत चलते चलते इकबाल तक भी पहुंची। ये बेमिसाल शायरी है, ऐसी शायरी उर्दू में नहीं हुई। इसके बावजूद वो कहते हैं कि मेरा जो किसी हद तक मैं अपना इजहार कर सका हूं वो मेरी फारसी शायरी में। आरामीदा का मतलब होता है जो आराम कर रहा हो, खाबीदा सोया हुआ हम जिसे कह लेते हैं। जितनी खूबसूरत तूने बातें की कोई उस मर्तबे को नहीं पहुंच सकता, सिर्फ उस सूरत में पहुंच सकता है कि ख्यालात और अफकार में और जज्बों में तेरे हम पल्ला हो और वो तो मुमकिन नहीं है। यहीं पे उनका जहन फिर उस मकसदियत की तरफ चला जाता है। मकसदियत हरगिज कोई मनफी चीज नहीं है, यानी महज खराज तहसीन पेश कर देते तो ये एक मधु सताइश की एक नज्म होती ना, एक बरतर मकसद उससे हासिल ना हो सकता। उनका जो जहन है इकबाल का वो उस पर कनाहत नहीं करता। अगर वो बताएंगे कि फूल का ये रंग है और ये पत्तियां हैं और ये उस पर शबनम पड़ी हुई है, ये मंजर है, कितना खूबसूरत मंजर है, तो वो रह नहीं सकते जब तक वो एक ऐसा मंजर बयान ना करें जो इंसानी शख्सियत के लिए और उसकी फिक्र के लिए कुछ और भी सोचने का सामान ना रखता हो। यहां आके वो कहते हैं कि जनाब दिल्ली की चूंकि बात की तो दिल्ली का जिक्र आते ही उन्हें ख्याल है कि दिल्ली तो हमारी अजमत का बहुत बड़ा मरकज था और एक से एक बड़ा उसमें आलिम था, फाजिल थे, फलसफी थे, शुआरा थे, मुसव्विर थे। आगे चल के उन्हें कहा कि वो शमसो कमर थे, चांद और सूरज थे और सितारे थे जो दिल्ली की खाक में दफन है। कैसे कैसे बड़े बड़े सूफी वहां दफन है, अमीर खुसरो वहां दफन है और बेशुमार लोग। तो अब उस दिल्ली की खाक को क्या हो गया, ये वही बात है। ना उठा फिर कोई रूमी अजम के लालाजारों से, वही आबो भूल गया मैं, आबो गिले तबरेज है साकी, इस तरह हाँ वही तबरेज है साकी के सारे मकामात वही हैं। वैसे बड़े बड़े लोग क्यों पैदा नहीं होते, वैसे बड़े बड़े लोग तब पैदा हों कि पूरा निजामे जिंदगी वैसा हो, पूरा निजामे तरबियत वैसा हो। इसका मतलब यह है कि ये एहसास शुरू से लेके आखिर तक इकबाल के दिल और दिमाग में रहा कि वो जो वापस जाने का भी मैंने अर्ज किया ना, वो वापस जाना भी असल में हयात नौ हासिल करना है, जिसको इहया कहा जाता है कि किसी तरीके से हमारे मुआशरे और हमारे शहर यूं हो जाएं कि ऐसे ऐसे बड़े बड़े लोगों को दोबारा पैदा करें जिनमें फलसफी भी हैं, हुकमा भी हैं, शुआरा भी हैं, फ़ुनून लतीफ़ा के माहरीन भी हैं। वैसे लोग अब क्यों पैदा नहीं हो रहे। और आखिर में ये कह दिया
कि बड़े बड़े शम्स व कमर वहाँ दफन हैं, बड़े बड़े लोग दफन हैं, लेकिन दिल्ली की खाक से पूछना चाहिए कि जिस पर जमाने को नाज हो वो गालिब के अलावा कोई है, और तेरी मट्टी में गालिब जैसा कोई बड़ा आदमी दफन है। फन शायरी के नुक्ते नज़र से इतना चमकदार मोती तेरी मट्टी में कोई नहीं होगा और सिवाय गालिब के। अगर आप मुत्तफिक हों तो अब्रे कोहसार हमें पढ़ना थी, अगर ये आप खुद पढ़ लें, चूंकि वक्त कम है हम दो और पढ़ लें चीजें, क्या ख्याल है? हाँ नहीं तो फिर देख लेंगे उसको, अगर जरूरत इसकी हुई तो नहीं हो रही है। एक आरजू के बारे में भी मेरा ये ख्याल है, अगर आप इत्तेफाक करें तो, क्योंकि बहुत आसान है लेकिन आप इसको पढ़िएगा जरूर। एक मुख्तलिफ इकबाल, आमतौर पर इकबाल की तस्वीर में ये रंग दाखिल नहीं किया जाता। हमारे दिल और दिमाग में जो इकबाल की तस्वीर बनाई जाती है या बन चुकी हुई होती है इधर उधर की मालूमात के नतीजे में, ये बहुत खूबसूरत नज़्म है, बहुत अच्छी है। जी बिल्कुल जी, वैसे तो बहुत सालियों पे लगा कुफ्र के फतवे का क्या है, वो तो ऐन मुमकिन है अभी हम पढ़ रहे हों तो इस पे भी लगा दिया जाए लेकिन ये बात चूंकि एक हकीकत और तारीखी हकीकत है, इन्होंने बिल्कुल बजा इधर तवज्जो दिलवाई है इसमें। और फारसी वाली जो उनका शायरी है उसमें बहुत सारे अशआर और नज़में ऐसी हैं जो पसंद नहीं की गई बहुत सारी वजूहात पर, लेकिन वो कभी हम उस पर बात करेंगे अलग से। सैयद से मुराद है सर सैयद। सर सैयद अहमद खान उन लोगों में से हैं जिन्होंने इकबाल के फिक्र को बहुत ज़्यादा मुतासिर किया। इकबाल उनकी शख्सियत से भी, उनके नस्बुल ऐन से भी और उनकी मकसदियत से भी बेहद मुत्तफिक थे। कुछ इख्तलाफात के पहलू भी थे और वो भी जहाँ जहाँ इकबाल को महसूस हुआ उन्होंने सर सैयद की फिक्र से इख्तलाफ भी किया, लेकिन वो सर सैयद की के खलूस को और अपनी कौम और मिल्लत से वाबस्तगी को हमेशा खराज तहसीन पेश करते रहे। और उन्होंने कसरत से इस बात का जिक्र किया है कि मैं मेरी दिल और दिमाग पर और मेरी शख्सियत पर और सोचों के अंदाज पर जिन मकामी शख्सियतों का बहुत ज्यादा असर है उनमें एक सर सैयद भी हैं। ऐ कि तेरा मुर्गे जान तारे नफस में है असीर, ऐ कि तेरी रूह का ताहिर कफस में है असीर, इस चमन के नगमा पैराओं की आज़ादी तो देख। ये सफ़ा है 55। शहर जो उजड़ा हुआ था उसकी आबादी तो देख, फिक्र रहती थी मुझे जिसकी वो महफिल है यही, सब्र इस्तिकलाल की खेती का हासिल है यही, संगे तुर्बत है मेरा गिरविदा तकरीर देख, चश्मे बातिन से जरा इस लौह की तहरीर देख। मुद्दा तेरा अगर दुनिया में है तालीम दीन, तरके दुनिया कौम को अपनी न सिखलाना कहीं, वाह न करना फिरका बंदी के लिए अपनी जुबान, छुप के रह बैठा हुआ हंगामा महशर यहां। वसल के असबाब पैदा हों तेरी तहरीर से, देख कोई दिल न दुख जाए तेरी तकरीर से, महफिल नौ में पुरानी दास्तानों को न छेड़, रंग पर जो अब न आए उन फसानों को न छेड़, तू अगर कोई मुदब्बिर है तो सुन मेरी सदा, है दलेरी दस्त अरबाब सियासत का असा। अर्ज मतलब से झिझक जाना नहीं जेबा तुझे, नेक है नियत अगर तेरी तो क्या परवाह तुझे, बंदे मोमिन का दिल बीम रिया से पाक है, कुव्वत फरमा रवा के सामने बेबाक है, हो अगर हाथों में तेरे खामाए मौजज रकम, शीशे दिल हो अगर तेरा मिसाल जाम जम, पाक रख अपनी जुबान तलवीज रहमानी है तू, हो न जाए देखना तेरी सदा बेआबरू, सोने वालों को जगा दे शहर के एजाज से, खरमने बातिल जला दे शोले आवाज।
जो इकबाल की फिक्र के बड़े बड़े मौजूआत हैं जिन पर वो उर्दू में भी और फारसी में भी शायरी भी करते रहे और तहरीरें भी उनकी हैं, उनकी बुनियाद इस नज़्म में सारी मौजूद है जो उन्होंने सर सैयद के लौह मज़ार की ज़ुबान से कहलवाई है। उन्होंने खराज तहसीन पेश किया सर सैयद को और सर सैयद की तरफ से कौम के लोगों को, और ये कि जो बहुत बुरे हालात थे जब उन्होंने तहरीक अलीगढ़ शुरू की और जितना जवाल पजीर होते जा रहे थे मुसलमान, उसमें सूरत हाल कुछ बेहतर हो गई ये कह के। फिर आप देखिए, गिरविदा होता है जो माइल हो, चाह रहा हो, तालिब हो, यानी सर सैयद की जो मज़ार पे पत्थर लगा हुआ था वो गुफ्तगू करना चाह रहा था और उसने फिर ये गुफ्तगू की। अगर दुनिया में तुम दीन की तालीम देना चाहते हो, इन पर बेशक अगर नंबर लगा लिए जाए तो वाज़े हो जाएगा कि कौन कौन से अहम नकात हैं, और हम ये समझ सकते हैं कि इकबाल ने फिक्र सर सैयद से क्या अख्ज किया, कौन कौन से पहलू। अगर दीन की तालीम आपने दुनिया में आम करनी है तो ये जहन में रखिए कि कौम को, उम्मत को तरके दुनिया का पैगाम मत दीजिएगा। तरके दुनिया वो है जिसे रहबानियत कहा जाता है, और रहबानियत तो इस्लाम में है नहीं, हमारे लिए तो है रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरत हसना। दुनिया पहले है क्योंकि उस हमारा हाल है, पहले फिक्र हाल की होगी फिर फिक्र मुस्तकबिल की होगी। चुनाचे बाद सूफी सिलसिलों में जो मुनहरिफ हो गई थी तालीमात और उनके नतीजे में बिल्कुल हाथ पांव तोड़ के अलग बैठ जाएं और माशरे पे बोझ बन जाएं, मुफीद शहरी ना बने, इस नौयत की चीज़ें थी, और इस तरह की अफकार का रद्द किया सर सैयद ने भी और इकबाल ने भी। आदमी को फ़ाल होना चाहिए, पुरजोश होना चाहिए, सरगर्म अमल होना चाहिए और माशरे में अपना पॉजिटिव किरदार अदा करना चाहिए। अगर आप तरके दुनिया की तालीम देंगे, तरके दुनिया सिखाएंगे, तो फिर महज वो होगा जैसे इकबाल ने कहा कि शैतान ने जो फरिश्तों से कहा था कि तू फकत अल्लाह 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 और किसी काम का नहीं है, जो बिल्कुल अलग थलग हो के महज अपनी निजात की फिक्र कर रहा है वो तो यूं है कि वो दरिया में डूब रहा है और सिर्फ अपने आप को बचाना चाह रहा है। और ज्यादा अच्छा तर्ज अमल ये है कि अगर और लोग डूब रहे हैं तो आप उनको भी बचाने की कोशिश कीजिए, अलग थलग होकर बैठ जाएंगे, महवे इबादत रहेंगे तो खुद तो चलिए निजात पा जाएंगे, लेकिन जो आपके जिम्मे फराइज हैं, जो हकूक हैं, जो खिदमत इंसानियत है, जो हकूक इबाद हैं, वो सारे कहाँ जाएंगे। तो गोया तालीम दीन को के लिए बिल्कुल जहर कातिल है तर्क दुनिया का नजरिया। फिरका बंदी है कहीं और कहीं जाते हैं, क्या जमाने में पनपने की यही बातें हैं। आप देख लीजिए कि इसने कितना नुकसान पहुंचाया कि आपने अगर फिरका बंदी पर मबनी कोई एक बात भी कर ली तो यहां इतने जिन्नात और क्यामतें छुपी हुई हैं कि उस एक जुमले पर पता नहीं क्या क्या यहां हो जाएगा। लिहाजा मोहतात रहिए, फिरका बंदी की तरफ ना आइए, ना वो सोचिए और ना वो जुबान पे ले आइए। वसल का मतलब होता है मिलाप। अगर आप लिखने वाले हैं या आपके पास कोई भी फन है, कोई भी सलाहियत है, तो उसका बेहतरीन इस्तेमाल यह है कि वो लोगों को मिलाने के लिए आप इस्तेमाल करें। इसके पीछे जलालुद्दीन रूमी का फैजान है, तो बराये वसल करदन आमदी, तू मिलाने के लिए आया है इस कायनात में, नए बराये फसल करदन आमदी, जुदा करने के लिए नहीं आया। तेरा नस्बुल ऐन लोगों को इकट्ठा करना होना चाहिए, न यह कि तू मुंतशिर करे। किसी के दिल को नहीं दुखाइए, ना अपनी तहरीर से ना अपनी गुफ्तगू से। ये भी इकबाल के यहाँ बहुत अहम बात है और बहुत अच्छा पैगाम है, और इस पैगाम पर हमारे सारे मुकर्ररों, मजहबी रहनुमाओं, सियासी रहनुमाओं, मीडिया एंकर, सहाफ़ी, फ़नून लतीफ़ा से मुतालिक लोगों को समझने और गौर करने की ज़रूरत है। जी,
कोई अगर सियासी मुफक्किर है या मुदब्बिर है, तारीख का माहिर है, सियासियात का माहिर है और कोई कारनामा अंजाम देना चाहता है, मैदान सियासत में रहनुमाई करना चाहता है, तो उसे ये जहन में रखना चाहिए कि कुव्वत और दलेरी बहुत ज़रूरी है। एक रहनुमा के लिए मजबूत किरदार का होना, मजबूत इरादे का होना और मजबूत तर्ज अमल का हामिल होना उतना ही ज़रूरी है जितना मूसा अलैहिस्सलाम के लिए असा ज़रूरी था। असा ना हो तो कलीमी है कार बेबुनियाद। अगर आपके पास कुव्वत नहीं है जो मूसा के पास असा की शक्ल में अल्लाह ने दे रखी थी, तो फिर आप कुछ भी नहीं कर सकेंगे। ज्यादा से ज्यादा यह है कि खुद को बदल लेंगे, औरों को कैसे बदल सकेंगे। सच बोलना चाहिए। सबसे बड़ा जिहाद जाबिर सुल्तान के सामने कलमा हक कहना है। और ये भी जहन में रहे कि सबसे बड़ा जिहाद अपने सामने कलमा हक कहना भी है, अपने बारे में। नीयत ठीक होनी चाहिए और अगर आपकी नीयत दुरुस्त है तो फिर आपको कोई खतरा नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। इन्नमल आमालु बिन्नियात। आपकी नीयत अच्छी है, आप सिद्के दिल से सलाहियतों का पूरा इस्तेमाल करके एक काम कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, नतीजा अल्लाह के हाथ में है और उम्मीद रहना चाहिए। लेकिन ये सोच के कि नतीजा अल्लाह के हाथ में है, हाथ पर हाथ धरे बैठे रहना भी हरगिज मौजूं और मुनासिब नहीं है। अमल आपका, उसका अजर और उसका फल अल्लाह के हवाले। बंदे मोमिन के दिल को खौफ से भी आजाद होना चाहिए। बीम खौफ होता है, रिया कहते हैं दिखावा, नुमाइश, नमूदो नुमाइश, इस सबसे बालातर होना चाहिए। ये बहुत बड़ी सिफत है इंसान की भी और मुसलमान की तो खास तौर पर। तभी वो हाकिम के सामने सच बोल सकेगा, हाकिम से नहीं डरेगा। जो एक कुव्वत से डरता है और वो कुव्वत खुदा बनता आला है, वो फिर और किसी कुव्वत से नहीं डरेगा। एक ही डर इख्तियार कीजिए, बाकी तमाम खौफों से निजात हासिल कर लीजिए। वो एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है, हजार सजदों से देता है आदमी को निजात। एक जगह सरेंडर कर दीजिए जो खुदा है, तो हर हर जगह आपको हथियार डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जी खामा कहते हैं कलम को जिससे लिखा जाता है, मौजिज रकम, जिसकी तहरीर मौजजाना हो, बिल्कुल इनकलाब पैदा कर दे, यकीन ही ना आए कि ये ऐसी अजीब गरीब तहरीर भी हो सकती है। जाम जाम कहते हैं, ईरान का एक बादशाह था जमशीद, जिसका नाम जाम जाम था जी। उसके पास एक प्याला था और उस प्याले में वो पूरी दुनिया देखता था वगैरह वगैरह। ये एक वो है पुरानी जो असातीरी मैथोलॉजी की चीज़ें होती हैं। अब जाम जाम फारसी उर्दू शायरी में इस्तारा बन गया दिल के लिए, साफ पाकीजा दिल के लिए। ऐसा साफ और पाकीजा दिल जो अपना अपनी खुदी भी सिखाता और दिखाता है और कायनात के बारे में भी आगाही देता है और रहनुमाई करता है, वो हमारी अपनी फिक्र भी है, तदब्बुर भी है, तफक्कुर भी है, जिसकी दावत दी गई कुरान में भी और तमाम लिटरेचर में भी। ये अब फ़ुनून लतीफ़ा वाले लोगों के लिए ये पैगाम है, ख़ास तौर पर वो जो लिखते हैं या बोलते हैं। इनमें असातिज़ा भी शामिल हैं, इनमें वकला भी शामिल हैं, इनमें जज भी हैं, सारे हैं। यानी जिनकी गुफ्तगू या जिनकी तहरीर असर अंदाज हो सकती है, उन्हें अपनी जुबान को पाक साफ सुथरा रखना चाहिए, झूठ से भी और मनफी चीजों से भी, इसलिए कि वो खुदा के शागिर्द हैं। तलमीज का मतलब है शागिर्द, अरबी लफ्ज फारसी उर्दू में राइज है। तलमीज रहमानी, अल्लाह का शागिर्द। शायरों को खास तौर पर अल्लाह का शागिर्द कहा जाता है कि वो जो शायरी है वो अल्लाह के सरचश्मे इल्हाम से शायरों के दिलों पर नाजिल होती है। हर लिखने पढ़ने बोलने वाले को अपने लफ्जों के बारे में बहुत मोहतात होना चाहिए कि इनकी आबरू नीलाम ना हो जाए, ये बेकदर ना हो जाए। सोच के बोलना चाहिए, सोच के लिखना चाहिए और सच लिखना चाहिए।
आखिरी शेर में ये पता चलता है कि शायरी का एक बरतर मकसद है, और वो मकसद ये है कि उसके पीछे पूरा एक पैगाम है, और वो पैगाम है जगा देने का। इस किताब का नाम भी है बांगे दरा, जो काफले की घंटी या नक्कारे की आवाज़ है जो उन सोए हुए लोगों को जगाती है और उन्हें सफ़र पर आमादा करती है। और इसे हक पर मबनी होना चाहिए ताकि ये बातिल के सामने डट जाए। मैं इसको पढ़ता हूँ, आखिरी नज़्म आज की, ये सफ़ा जी जी खरमन, जी हाँ खरमन कहते हैं ढेर को, फसल के ढेर को जब उसको काट लिया जाता है। खरमन, कोई फलों की फसल है तो फल उसके उतार के जहाँ इकट्ठे रखे जाते हैं, जो खालिस काबिले इस्तेमाल चीज अलग हो जाएगी वो खरमन है जी। असल में खरमन का लफ्जी मतलब है काफी सारा वजनी बोझ। जी खर से भी ताल्लुक जी, आप फरमाइए क्या कहा सर। ये शेर जरा दोबारा कर दीजिए पूरा। सोने वाले वालों, सोने वालों को जगा दे जी, शेर के इजाज से जी, और मैंने बादल जला दे शोलाए आवाज जी। बिल्कुल सही, शायरी के मौजजे से सोए हुए लोगों को बेदार कर दो। शायरी को मौजजा होना चाहिए, गैर मामूली शायरी होना चाहिए, और उसके पीछे मकसद ये होना चाहिए कि जो ख्वाब गफलत में मुबतला हैं लोग उन्हें जगा दिया जाए जी। अपनी आवाज के शोले से बातिल की फसलों को जला दो जी। खरमन को आप जखीरा भी कह सकते हैं, सरमाया भी कह सकते हैं जी। सरमाया भी बेसिकली वही है, क्योंकि वही फसलें जब फरोख्त होंगी तो आएगा हाथ में कुछ। इंसान और बस में कुदरत, सुबह खुर्शीद दरख्शां को जो देखा मैंने, बज़्मे महमूरा हस्ती से ये पूछा मैंने, परतवे मेहर के दम से है उजाला तेरा, सीमे सयाल है पानी तेरे दरियाओं का। पहले हम पढ़ रहे हैं कि उन्होंने आईना सयाल कहा था, पर यहाँ पिघली हुई चांदी कह रहे हैं, सीम चांदी होगा, सीमो जर। मेहर ने नूर का जेवर तुझे पहनाया है, तेरी महफिल को इसी शामा ने चमकाया है, गुलो गुलजार तेरे खुल्द की तस्वीरें हैं, ये सभी सूरह व शम्स की तफसीरें हैं। सुर्ख पोशाक है फूलों की दरख्तों की हरी, तेरी महफिल में कोई सब्ज कोई लाल परी है, तेरे खैमे गर्दों की तिलाई झालर, बदलियां लाल सी आती हैं उफक पर जो नजर, क्या भली लगती है आंखों को शफक की लाली, मैं गुल रंग खुमे शाम में, खुम है ये, खुमे शाम में तूने डाली, रुतबा तेरा है बड़ा शान बड़ी है तेरी, पर्दा नूर में मस्तूर है हर शय तेरी, सुबह एक गीत सराबा है तेरी सतवत का, जेरे खुर्शीद निशां तक भी नहीं जुल्मत का, मैं भी आबाद हूँ इस नूर की बस्ती में मगर, जल गया फिर मेरी तकदीर का अख्तर क्यों कर, नूर से दूर हूँ जुल्मत में गिरफ्तार हूँ मैं, क्यों सियाह रूज सियाह बख्त सियाह कार हूँ मैं, मैं ये कहता था कि आवाज़ कहीं से आई, बामे गर्दों से वया, यहाँ एक वाव रह गया हुआ है मेरे वाली किताब में, यहाँ से पहले वाव डाल लेना चाहिए, बामे गर्दों से वया सहने जमीन से आई, है तेरे नूर से वाबस्ता मेरी बूदो नबूद, बाग बाँ है तेरी हस्ती परे गुलजार वजूद, अंजुमन हुस्न की है तू तेरी तस्वीर हूँ मैं, इश्क का तू है सहीफा तेरी तफसीर हूँ मैं, मेरे बिगड़े हुए कामों को बनाया तूने, बार जो मुझसे न उठा वो उठाया तूने, नूर खुर्शीद की मोहताज है हस्ती मेरी, और बे मिन्नत खुर्शीद चमक है तेरी, हो ना खुर्शीद तो वीरां हो गुलिस्ता मेरा,
मंजिल ऐश की जा नाम हो जिंदा है। आ ए राज अयां के न समझने वाले, हल्के दाम तमन्ना में उलझने वाले, हाय गफलत के तेरी आंख है पाबंद मजाज, नाज जेबा था तुझे तू है मगर गर्म न्याज। तू अगर अपनी हकीकत से खबरदार रहे, न सियाह रूज रहे फिर न सियाह कार रहे। ये है इकबाल का वो मशहूर और मारूफ फलसफा खुदी, जो बाद में बहुत नुमायाँ होकर सामने आया, उसका आवाज और उसकी इब्तदाई शक्ल है। दो किरदार हैं इस नज़्म में। इकबाल ने कुछ किरदारी नज़्म में लिखी हैं जिनमें डायलॉग्स हैं, मुकालमे हैं। एक किरदार पूरी कायनात है और एक किरदार इंसान है। इंसान का मर्तबा आप देख लीजिए कहाँ पहुँचा दिए। और ख़ुद ये नज़्म हमें बताती है कि पूरी कायनात बोल के कह रही है इंसान को कि तू अजीम है, मैं तो तेरे लिए हूँ, मैं तेरे इस्तेमाल के लिए बनी हूँ, तू मेरे लिए नहीं बना। तो उस कायनात ने इंसान को, इंसान ने रोना रोया कि जी मेरे बड़े हालात ख़राब हैं, ये है वो है, और तू कायनात कितनी अच्छी है, सूरज तेरा है, सूरज आता है तो हर तरफ चमक दमक हो जाती है, रोशनियाँ हो जाती हैं, लेकिन वो रोशनी मेरे दिल तक नहीं आती, वो रोशनी मेरे अमल पे नहीं है, वो मेरे हाल और मुस्तकबिल पे नहीं है, और परेशानियाँ और मुसीबतें हैं। तो कायनात ने कहा कि इस तारीकी का सबब सिर्फ ये है कि तू अपने आप से गाफिल है, तू नहीं पहचानता अपनी सलाहियतों को और वो इम्कानात जो तुझ में रखे गए हैं। अगर तू खुद को पहचान ले, अपनी सलाहियतों से वाकिफ हो जाए, उनका दुरुस्त इस्तेमाल करे, तो हरगिज़ हरगिज़ ऐसी कोई तारीकी दूर दूर तक नहीं रहेगी। और तू मुझसे मुतासर हो रहा है और मुझे कुछ बहुत अजीब व गरीब चीज़ समझ रहा है, मैं तो तेरे लिए बनाई गई हूँ, तू अजीम है मुझसे, तू बड़ा है मुझसे। सिर्फ कुछ मुश्किल अल्फाज इसमें देख लीजिए। खुर्शीद वही सूरज है दरख्शां चमकता हुआ, मामूरा कहते हैं आबादी को, आबादी जैसे कोई बस्ती है, गांव है, शहर है। परतो है अक्स रिफ्लेक्शन या चमक। मेहर भी सूरज को कहा जाता है, मेहर और मा यानी सूरज और चांद। परतव मेहर सूरज की रोशनी। सीम चांदी को कहते हैं। सयाल पिघला हुआ। खुल्द जन्नत खुल्द की तस्वीरें हैं, गुलो गुलजार तेरे खुल्द की तस्वीरें, खुल्द जन्नत। सूरह वश्शम्स कुरान करीम की एक सूरत का नाम भी है और वो इसी से शुरू होती है, इसी लफ्ज से वश्शम्स। और चूंकि सूरज ही पे बात हो रही है तो उसी रियायत से वो लफ्ज इस्तेमाल किया गया, उस सूरत का नाम लीजिएगा जिसका मतलब ही है कसम है सूरज की। फिर ये मंजर है और इकबाल का वो जो कलर कॉम्बिनेशन है और वो मंजर निगारी जिस जिस तरह की करते हैं उसमें ये बहुत कोट होते हैं अशआर। गर्दू होता है आसमान और इसका लफ्जी मतलब है घूमता हुआ। गर्दू तलाई सोने की बनी हुई सुनहरी। उफुक वो जगह है जो आसमान की आखिरी हद हमें दिखाई देती है, उसको उफुक कहते हैं हमेशा। इसी की जमा है आफाक। आफाक कायनात को इसीलिए कहा जाता है, वहां से लेके वहां तक, हद नजर तक, जहां जहां सूरज दिखाई देता है, जहां पर गुरूब होता हुआ हमें दिखाई देता है, जहां से तुलू होता हुआ हमें दिखाई देता है, वो उफुक है। अरबी लफ्ज कुरान करीम में भी आया हुआ, वह हुआ बिल उफुक अल आम सुम्म दना फतदल्ला। मैं गुल रंग गुलाब के रंग वाली शराब। मैं शराब गुल रंग, गुल कहते हैं गुलाब को, वैसे सिर्फ फूल को भी कहा जाता है, यानी सुर्ख शराब। खुम होता है मटका, बहुत बड़ी एक सुराही। खुमे शाम शाम का मटका, ये मंजर निगारी कर रहे हैं। वो जो सूरज जब गुरूब होता है तो वो एक लाली सी दिखाई देती है, उसको शायराना अंदाज में यूं बयान कर रहे हैं। मस्तूर वही छुपा हुआ हमने पहले पढ़ा। सतवत है शान शौकत। ज
زیر کا مطلب ہوتا ہے نیچے, زیر خورشید. ہم اردو میں ایک لفظ استعمال کرتے ہیں زیر سایہ, یعنی سائے کے نیچے. ظلمت ہے تاریکی, اندھیرا. اختر کا مطلب ہے ستارہ. تقدیر کا اختر یعنی مقدر کا ستارہ. سیاہ روز, جس کا حال تاریک ہو. سیاہ بخت, جس کی قسمت خراب ہو. سیاہ کار, جو بد عمل ہو یعنی بدکار ہو. بام گردوں, بام کہتے ہیں چھت کو فارسی لفظ سے, آسمان کی چھت سے, آسمان کے اوپر سے. اچھا, یہ بہت ہی خوبصورت ایک شاعرانہ مہارت استعمال کی ہے شاعر نے. آپ دیکھیے نا کہ انہوں نے ایک آواز سنی جو بڑی دو ٹوک ہے اور بھرپور ہے, اور بڑے ہی بھول پن سے ایک کنفیوژن پھیلا دی کہ جو آواز آئی تھی یا تو وہ آسمان کے اوپر سے آئی تھی, اور پتہ نہیں مجھے شاید یہیں سے کسی کی ہو, یعنی خود پوری کائنات کی آواز ہو, یا کائنات پیدا کرنے والے کی آواز ہے یا کائنات کی آواز. بود و نبود ہے تیرے نور سے وابستہ میری بود و نبود. بود کا مطلب ہے ہونا, زندگی. نبود کا مطلب ہے نہ ہونا, موت. وجود و عدم بھی کہتے ہیں, بود وجود ہے, نبود عدم ہے. پے, یہ فارسی لفظ ہے, اردو میں رائج ہے, اس کا مطلب ہے کے لیے, فلاں کام کے لیے. گلزار وجود, زندگی کا چمن. صحیفہ کیا ہوتا ہے؟ بالکل صحیح ہے, کوئی بھی مقدس کتاب یا مقدس اوراق. بار کا مطلب ہے بوجھ. اس میں بھی ایک قرآنی تلبیہ موجود ہے. اللہ نے اپنی امانت آسمانوں اور وغیرہ وغیرہ کے سامنے پیش کی کہ بھائی آپ اس بوجھ کو اٹھاتے ہیں, سب نے انکار کیا. آگے انسان نے اس کو قبول کیا, جی کہ آپ کا یہ جو امانت ہے یہ میں سنبھالتا ہوں. اور پھر اللہ نے ہی کہا کہ نا سمجھ تھا اور جلد باز تھا, تو چنانچہ اس نے وہ بوجھ اٹھا لیا. آپ نے, میں نے, ہم سب نے وہ بوجھ عالم ارواح میں اٹھایا ہوا ہے. ہمارے دل کو اس کا بوجھ محسوس ہونا چاہیے. کسی سے جو کہتا تو ایسا عظیم آدمی ہے, تو عظیم وجود ہے کائنات کا, پوری کائنات سے وہ بوجھ نہیں سنبھالا جا رہا تھا, اکیلا تو نے اٹھا لیا. پھر تو کہتا ہے کہ جی میں تو بہت بے بس ہوں اور بہت حقیر ہوں, میں تو تیرے سامنے کچھ بھی نہیں ہوں پوری کائنات. یہ جو بے منت خورشید ہے نا, بے کا مطلب ہے بغیر. منت ہم نے پہلے پڑھا, احسان, یعنی میں تو اپنی چمک دمک کے لیے سورج کی محتاج ہوں, کائنات کہہ رہی ہے, لیکن تیری چمک دمک کے لیے کسی سورج کا ہونا ضروری نہیں ہے. تو سورج کا محتاج نہیں, کرنیں, روشنیاں, نور, سب کا سب تیرے اندر موجود ہے. سورج نہ ہو تو میرے تو یہ جو چمن ہے یہ بالکل ویرانہ بن جائے. جا کا مطلب ہے جگہ, یہ فارسی لفظ ہے اور پنجابی میں اسی طرح موجود ہے. جا زندہ ہوتا ہے قید خانہ. فیض احمد فیض کی ایک کتاب کا نام ہے زندہ نامہ, وہ جو شاعری انہوں نے قید میں کی تھی جیل میں. راز ایام, ایام واضح, نظر آنے والا, دکھائی دینے والا. اس کا الٹ ہوتا ہے نہاں, نہاں یا پنہاں, چھپا ہوا, نظر نہ آنے والا. حلقہ وہی ہے جس کو کیا کہنا چاہیے, جیسے زنجیر, کڑی, زنجیر ہوتی ہے نا, وہ چھوٹے چھوٹے حلقوں سے مل کے بنتی ہے. دام وہی جال ہے. تمنا, خواہشوں کے جال کے پھندے میں پھنس جانے والے. حلقہ, پھندہ ہم کہہ سکتے ہیں, حلقہ دام تمنا.
पाबंद मजाज, जाहिरी चीजों का पाबंद, सिर्फ वो चीजें जो दिखाई दे रही हैं, जाहिर जाहिर की चीजें। कायनात ये कह रही है या वो आवाज ये कह रही है कि जो इंसान अपना शिकवा कर रहा है, असल में वो गफलत की वजह से सिर्फ जाहिरी जाहिरी चीजों तक ही महदूद है, उसने खुद को उनका असीर किया हुआ है, उनसे ऊपर ही नहीं उठा हो। जेबा का मतलब है शायान शान, नाज जेबा था तुझे, यानी तुझे तो फख्र करना चाहिए था, तू तो सरापा काबिल गुरूर है, काबिल फख्र है, काबिल रश्क है, और तू है कि उल्टा मिन्नत से माजत कर रहा है और परेशान है, घर में नियाज, नियाज में मसरूफ, आजजी में मसरूफ। और आगे वाजे है, तू अगर अपनी हकीकत से खबरदार रहे, नसीह आरूज रहे, फिर नसीह कार रहे। बहुत शुक्रिया आपका, सलाम अलैकुम।